الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت
يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا، بے شک ڈر والوں کو کامیابی کی جگہ ہے، باغ ہیں اور انگور اور اٹھتے جوبن والیاں ایک عمر کی، اور چھلکتا جام جس میں نہ کوئی بیہودہ بات سنے اور نہ جھٹلانا. صلہ تمہارے رب کی طرف سے نہایت کافی عطا، وہ جو رب ہے آسمانوں کا اور زمین کا اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، رحمان کہ اس سے بات کرنے کا اختیار نہ رکھیں گے. جس دن جبریل کھڑا ہوگا اور سب فرشتے پرا باندھے، کوئی نہ بول سکے گا مگر جسے رحمان نے اذن دیا اور اس نے ٹھیک بات کہی. وہ سچا دن ہے، اب جو چاہے اپنے رب کی طرف راہ بنا لے. ہم تمہیں ایک عذاب سے ڈراتے ہیں کہ نزدیک آ گیا، جس دن آدمی دیکھے گا جو کچھ اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا اور کافر کہے گا ہائے میں کسی طرح خاک ہو جاتا. وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم علیہ. ناظرین محترم، خوش آمدید کہیں گے آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو سحر کی ان بابرکت گھڑیوں میں. ایک مرتبہ پھر اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے کوہ نور پر سحر کی یہ خوبصورت ٹرانسمیشن احترام رمضان آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اپنے میزبان ابو بکر سلطانی اور وقاص علی خالد کے ساتھ. تمام دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو خوش آمدید کہیں گے، سلام عقیدت پیش کریں گے. جتنے بھی ہمارے ناظرین ہیں، سامعین ہیں اور جو کوہ نور پر دیکھ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایف ایم جذبہ 90.4 برے والا پر لائیو سن رہے ہیں، ان تمام دیکھنے اور سننے والوں کو بہت محبت اور عقیدت کے ساتھ سلام پیش کرتے ہیں. 13ویں روزے کی سحری کے ساتھ ایک مرتبہ پھر آپ لوگوں کے سامنے حاضر خدمت ہیں. یہ سانسیں جو پاک پروردگار نے ہم لوگوں کو عطا کی ہیں. ہمارا یہ دین جو دین اسلام ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے جو ہر مقام پر ہم لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے، اور رہنمائی کے لیے آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارے اس پروگرام میں سحر کی ان بابرکت گھڑیوں میں علماء کرام ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں. ہر روز ایک نئے ٹاپک کا، ایک نئے موضوع کا انتخاب ہوتا ہے اور بہت ہی خوبصورت انداز پہ ہمارے اس سحر کی ان گھڑیوں میں اپنے وقت میں رہتے ہوئے ہماری بھرپور یہ کوشش رہتی ہے کہ اپنے موضوع پر گفتگو کی جائے اور آپ لوگوں کے لیے آسانیاں جو قرآن و سنت اور احادیث کی روشنی میں ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کی جائیں. تو انشاءاللہ یہ محبتوں کا سفر جاری و ساری رہے گا، ہماری اور آپ لوگوں کی ملاقات ہوتی رہے گی انتہائے رمضان تک. اور ہر روز نئے دن ہوتے ہیں، نئے مہمان ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت خوبصورت ثنا خوان اور اللہ رب العزت کے پاک کلام سے سحر کی ان بابرکت گھڑیوں کا ہر روز کی طرح آج بھی الحمدللہ ہم نے یہ آغاز کرنے کی سعادت حاصل کی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علیہ و صحبہ و بارک وسلم وصلی علیہ. خالق ارض و سما کے انعام و اکرام کی بارش خوب برس رہی ہے اور آقا علیہ السلام کے نالین پاک کے تصدق سے سحر و افطار کی نشریات کا سلسلہ بڑی خوبصورتی کے ساتھ، سعادت کے ساتھ اور ادب و احترام کے ساتھ، احترام رمضان کی نشریات کا سلسلہ جاری ہے. ناظرین، روزانہ ایک نئے عنوان کو لے کر ہم آتے ہیں، اس پہ قرآن و حدیث کی روشنی میں بات ہوتی ہے. آج جس عنوان کا ہم نے انتخاب کیا ہے، ایک ہے حقوق اللہ، جو اللہ کے حقوق ہیں وہ بھی انسان نے ادا کرنے ہیں. ایک ہے حقوق العباد، بندوں کے حقوق، اللہ کے حقوق اور اس کے بندوں کے حقوق، یہ دونوں حقوق ہیں جو بندہ ادا کرتا ہے وہ خالق کی بارگاہ میں سرخرو ہو جاتا ہے، کامیاب ہو جاتا ہے. بندوں کے حقوق کی جب بات کی جاتی ہے تو بندوں کے بڑے حقوق ہیں، ان میں بہت سارے یونٹ قائم کیے جا سکتے ہیں، لیکن آج جو خاص طور پہ ہم بات کریں گے حقوق العباد کے حوالے سے وہ ہے پڑوسیوں کے حقوق جو ہیں
और जो हमारे साथ जुड़े होते हैं लोग, उनके हम पे क्या हक है, क्या हुकूक है, इस हवाले से आज बात की जाएगी। आप हमारे साथ रहिएगा और बहुत सारी बातें आज इंशाल्लाह हम करेंगे कुरान और हदीस की रोशनी में। इंशाल्लाह जी बहुत सी बातें आज होंगी यकीनन हर रोज की तरह। और हमारे साथ उलमाए कराम जो मौजूद हैं, हमारे मेहमान, सहर ट्रांसमिशन की रौनक हैं आप। यकीनन हमारा आपसे बहुत प्यार और मोहब्बत का एक रिश्ता कायम है। हमारे और आपके सबके हर दिल अजीज महबूब शख्सियत हजरत अल्लामा मौलाना हफीज़ुल्लाह सोहरावर्दी साहब खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकअल्लाह जी। उनके साथ साथ ही नाज़रीन मोहतरम शहर सियालकोट से तशरीफ़ लाए हमारे मेहमान मुमताज़ मोहतरम आलम-ए-दीन हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल कादरी साहब, आपको भी खुश आमदीद। आज के ट्रांसमिशन में आप तशरीफ़ लाए हैं, आपसे भी गुफ्तगू रहेगी। और आका करीम के ज़िक्र के लिए हमारी आज के ट्रांसमिशन में मोहतरम जनाब अल्लादता कादरी साहब, हमारे हज़रत अल्लामा हफीज़ुल्लाह सोहरावर्दी साहब के बड़े ख़ास और बड़े प्यार वाले ये हुज़ूर के सना खान हैं। अच्छे तरीके से बड़े आसन अंदाज में हुज़ूर की बारगाह में ये नात रसूल मकबूल पढ़ते हैं। इंशाल्लाह आज इनसे कलाम सुनने की ये सआदत हम भी हासिल करेंगे, आप सब लोग भी करेंगे। और क़ारी मोहम्मद अब्दुर्रहमान साहब ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक कलाम से सहर की इन बाबरकत घड़ियों का आगाज़ किया है। क़िबला क़ारी साहब आपकी भी आमद का बेहद शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए हैं, आपको भी खुश आमदीद कहेंगे। इस तरह वक़ार साहब ने वजाहत की आप लोगों के सामने। यकीनन ये जो टॉपिक है, ये जो मौजू है, बहुत अहम मौजू है और इस पर जितनी भी गुफ्तगू की जाए वो इसलिए कम है क्योंकि हर रोज़ एक नए दिन के साथ, एक नई सुबह के साथ कोई ना कोई परेशानियाँ, कोई ना कोई कमी हम लोगों के अंदर पाई जाती है। तो उनको ठीक करने के लिए, दुरुस्त करने के लिए और एक रहनुमाई की तरफ जो है वो तवज्जो दिलवाने के लिए कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में जो गुफ्तगू होगी आज इंशाल्लाह, जो वक़ार साहब ने टॉपिक आप लोगों को बताया, इंशाल्लाह बहुत मुकम्मल गुफ्तगू होगी। आप लोगों की कॉल्स भी लाइव शामिल हर रोज़ होती हैं, आप करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं, नंबर्स आप लोगों के सामने टी स्क्रीन पर मौजूद हैं। गुफ्तगू का आगाज़ वक़ार साहब बिस्मिल्लाह साहब से जी। अल्लामा साहब, इब्तिदा में मैं ये आपसे चाहूँगा कि आप बयान कीजिए कि हुकूकुल्लाह हुकूकुल इबाद, व्हाट इज़ डिफरेंस बिटवीन हुकूकुल्लाह एंड हुकूकुल इबाद। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आल सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम अलैह। आज जिस टॉपिक का आपने उन्वान बांधा है और जिस टॉपिक का आपने आगाज़ किया है, हकीकत में पूरी कायनात इस पर मुहित है जी। आगे इनमें सब टॉपिक जहाँ जैसे मर्जी ले लें, लेकिन हर जगह पे अगर हम हुकूकुल्लाह में जाएं तो उसमें भी हुकूक व फ़राइज़ की बात होती है, अगर हुकूकुल इबाद में जाएं तो उसमें भी हुकूक व फ़राइज़ की बात होती है जी। आपने चूँकि कहा कि इसमें डिफरेंट गया है, तो डिफरेंट अगर हम हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद में चले जाएं तो कोई इतना ख़ास है नहीं है। हुकूकुल्लाह से मुराद के जो अल्लाह के हुकूक हैं, हुकूकुल इबाद चूँकि इबाद अबद की जमा है जी, हुकूकुल इबाद अल्लाह के बंदों के हुकूक हैं ठीक। एक बंदे का दूसरे बंदे पे हक क्या है, इसी तरह हुकूकुल्लाह में अल्लाह के हुकूक हैं। अब अल्लाह के हुकूक क्या हैं, यानी जो अल्लाह के हुकूक हैं वो हमारे फ़राइज़ हैं। हकूक व फ़राइज़ होते हैं ना, एक का हक होता है दूसरे पर फ़र्ज़ होता है, उसका हक होता है पहले पर फ़र्ज़ होता है। इसी तरह हुकूक व इफ़ाज़, जब अल्लाह के हुकूक की बात करेंगे तो जब हम अपना फ़र्ज़ अदा करेंगे तो अल्लाह का हक अदा हो जाएगा। उसमें कोई भी ऐसी इबादत ले लें, वो नमाज़ ले लें, वो रोज़ा ले लें, वो ज़कात ले लें, वो हज ले लें, अल्लाह की तस्बीहात, अल्लाह का जिक्र, जो अल्लाह ने हमारे ऊपर जिस मकसद के लिए कायनात को बनाया, तख्लीक किया है। जी कॉलर करते हैं, कॉल फिर आपसे गुफ्तगू कंटिन्यू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम सर, मैं हमजा बात कर रहा हूँ फैसलाबाद से। जी हमजा साहब कहिएगा मोहतरम। जी सर, मैं रोजा भी रखता हूँ और मेरे दोस्त है कोई, ठीक है, कभी मैं जब नमाज नहीं ना पढ़ता तो वो मुझे मजाक करते हैं कि यार आप रोजा रखते हो नमाज क्यों नहीं पढ़ते, कोई ऐसा टाइम आ जाता मैं नहीं पढ़ता तो सर इसमें क्या बात है, मुझे समझ नहीं आती क्या नमाज आप नहीं पढ़ते ये समझ नहीं आपको आती। नहीं नहीं सर, मैं रोजा भी रखता हूँ और किसी टाइम नमाज नहीं पढ़ता हूँ, तो दोस्त मुझे मजाक करते हैं। तो जो दोस्त मजाक उड़ाते हैं वो खुद पढ़ते हैं?
जी सर वो तो पढ़ते हैं। अच्छा, ठीक है वो मुझे कहते हैं, मैंने इसलिए आपसे मैंने राय ली है, मुझे इतना इल्म है। आपका सवाल तो पहुंच चुका है, इंशाल्लाह प्यार वाला सवाल है आपका, बड़ा मोहब्बत वाला, जरूर शामिल करेंगे इंशाल्लाह। जी अल्लाह हुजूर आप बात कंप्लीट कर लें फिर सवाल उसके बाद करें। तो हकूकुल्ला जो है, जो अल्लाह ताला ने हम पर फराइज रखे हैं, जब हम उसको अदा करेंगे तो समझ लें कि अल्लाह के हुकूक अदा हो रहे हैं, पूरे हो गए। हर अपना फ़र्ज जो अल्लाह की तरफ से हमारे ऊपर आए दे कि ये तुम्हारे ऊपर फ़र्ज है, हमने उसको अदा कर। इसी तरह सेम कंडीशन में खालिके कायनात ने हकूकुल्ला के साथ हकूकुल इबाद को रखा कि ये मेरा हक है, इसको अदा अपना फ़र्ज अदा करोगे तो मेरा हक अदा होगा। ये मेरे बंदों का हक है कि आपने जिस तरह आपने ज़कात का टॉपिक जो है वो उसका आगाज़ में भी शुरू किया, तो अब ज़कात भी तो एक जो अल्लाह किसी को माल देता है दूसरे बंदों का हक है, वो मसारफ़े ज़कात में जितने लोग आते हैं ना उनका हक है, हम कोई एहसान नहीं कर रहे उन पर, उनका हक है जो अल्लाह ने हमारे ऊपर रखा है। तो इसलिए हम अपना फ़र्ज अदा करेंगे हकूकुल इबाद में और अल्लाह के जो बंदे हैं उनका हक अदा हो जाएगा। तो इसलिए हकूकुल्ला और हकूकुल इबाद में, हकूकुल्ला में अल्लाह के हकूक हैं, हमारे फ़राइज़ हैं, हम फ़राइज़ अदा करेंगे अल्लाह के हुकूक अदा होंगे। हकूकुल इबाद में अल्लाह के जितने बंदे हैं उनके हुकूक, उनके हुकूक हैं, हम उसमें जो आपने जितने भी सब टॉपिक ले लेंगे, वो पड़ोसियों का ले लें, वो आप माँ बाप का ले लें, वो औलाद का ले लें, वो बीवी का ले, वो सारे इसमें जो सब टॉपिक्स इसमें निकलते हैं। अलाउ साहब एक बुनियादी सवाल है, उसके बाद फिर अपने उनवान की तरफ ही बढ़ रहे हैं हम। देखिए जो जो हुकूकुल्लाह अल्लाह के फ़राइज़ हैं वो हमें बताया जाता है बचपन में कि 7 साल की उम्र में नमाज़ पढ़नी है, 10 साल की उम्र में तो हर हाल में पढ़नी है, रोज़ा रखने की बारी आती है, फिर अहकामात जो सारे हैं। जो हुकूकुल इबाद हैं ये उमूमन घरों में सिखाए नहीं जाते कि मैंने अपने भाई से क्या बिहेव करना है, अपने पड़ोसी से क्या करना है, सामने से क्या करना है, ये बताया और सिखाया नहीं जाता। आप क्या समझते हैं कि फॉल्ट है ये, क्या मामला है, या विद द पैसेज ऑफ टाइम चीज़ें पता चलती हैं? देखें हकूकुल्ला में तो एक टाइम फ्रेम रख दिया गया ना, हर चीज़ का, नमाज का एक अपना टाइम रखा गया, ज़कात का एक अपना टाइम रखा गया, रोज़े का एक अपना टाइम रखा गया, अल्लाह ताला ने अपने फ़राइज में जो जो लिमिट रखनी थी वो रख दी। लेकिन हकूकुल इबाद में कोई टाइम नहीं है, इसमें छोटा हो बड़ा हो सगीर, अब देखें ना ये हकूकुल इबाद ही है ना कि एक बच्चा बड़े का एहतराम करे, वो बड़े का हक है, वो बचपन में है, वो 1 साल का है, वो 2 साल का है, वो 3 साल का, उसमें कैद नहीं है। जितने साल का जो छोटा है वो बड़े का एहतराम करेगा तो बड़े का हक है, इसी तरह बड़ा जो है वो छोटे पे शफकत करेगा वो छोटे का हक है। तो ये हैं हुकूकुल इबाद, ये हुकूकुल इबाद है, इसमें लिमिट नहीं है, लिमिटेशन नहीं है इसमें। इसमें एक एक चीज़ को, एक एक चीज़ के साथ, हर बंदे को दूसरे बंदे के साथ, कोई औरत है, कोई मर्द है, कोई छोटा है, कोई बड़ा है, तो ये बेसिकली लेक्चर के जरिए तो जो होता ही होता है, ये प्रैक्टिकली जो है ये बच्चा सीखता है। अगर घरों में माहौल ऐसा है और माँ बाप जो हैं वो अपना ऐसा माहौल बना के बैठे हुए हैं कि हर एक दूसरे को अखलाक के साथ बुलाते हैं, अदब व एहतराम के साथ बुलाते हैं, तो वो देखने वाला जो है वो सीखता है। और लर्निंग प्रोसेस जो है, हमारा लर्निंग प्रोसेस है, ये महद से शुरू, इसका आगाज़ महद से होता है, यानी माँ की गोद से लर्निंग प्रोसेस शुरू हो जाता है। और ये लर्निंग प्रोसेस ये नहीं है कि हम अपना स्कूल चले गए या कॉलेज चले गए, यूनिवर्सिटी गए, ये एक रस्मी एजुकेशन है। और एजुकेशन के भी 2 मराहल जो हैं हमारे जो फिलासफर बयान करते हैं, एक गैर रस्मी एजुकेशन है, एक रस्मी एजुकेशन है। गैर रस्मी जो है वो बच्चा माँ की गोद से ले कर महद से लाह तक सीखता रहता है। रस्मी एजुकेशन में एक टाइम है, एक वक्त है, एक सिलेबस है, ये चीज़ें रस्मी माहौल से मिलती हैं। तो इसलिए जब बच्चा माँ की गोद में होता है तो उस वक्त से वो लर्न कर रहा होता है, वो सीख रहा होता है एक एक चीज़ को। इसीलिए 1 साल जब बच्चे की उम्र साल हो जाती है तो वो कम से कम 3 लफ्ज़ बोलता है, या माँ कहता है, या बाप कहता है, या एक लफ्ज़ कोई और कहता है। इसी तरह जब उसकी एज बढ़ती जाती है तो वो दाएँ बाएँ लेफ़्ट राइट घर के माहौल को सीखता है। अखलाकियात और हकूकुल इबाद घर से शुरू होते हैं, बाहर से शुरू नहीं होते। जब बंदा घर से हकूकुल इबाद सीख के, उसे पता होता है कि ये मेरी आपी है, ये मेरी छोटी सिस्टर है, ये मेरी बड़ी सिस्टर है, ये मेरी अम्मा जान है, ये मेरे अबू जान है, ये हकूकुल इबाद में है,
एहतराम छोटा बड़े का कर रहा है, बड़ा छोटे पे शफ्त कर रहा है। जब ये घर से माहौल हकूकुल इबाद सीखेगा फिर अपने दरवाजे से वो बाहर निकलेगा, कोई हमसाया मिलेगा उसे वो सलाम कहेगा ये हकूकुल इबाद हैं, उसकी खैरियत पूछेगा ये हकूकुल इबाद हैं। मस्जिद सबसे बड़ा हकूकुल इबाद मस्जिद सिखाती है। बिल्कुल, बड़ी अहम अलामा साहब ने बात की है। अलामा इकबाल साहब आपसे सवाल है कि एक बात की जाती है कि जब इंसान हज कर लेता है मैदान अरफात, फिर मुज़दलिफा जाता है, रात को क़याम होता है तो दुआ करता है अपने खालिक से, तो उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात हुकूकुल इबाद भी मुआफ़ फरमा देती है। आया ये बात दुरुस्त है या वैसे ही ये बात है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अल्लामा वक़ार साहब आपका शुक्रिया, और अबू बकर भाई इस हसीन ट्रांसमिशन में आपने हिदमत दीन का मौका दिया। इस पर बड़ी शरोबहस की गई है। हमारे माजी करीब के शेखुल हदीस हज़रत अल्लामा मौलाना ग़ुलाम रसूल साईदी अलैहिर्रहम, उन्होंने इस पर बहुत ज़्यादा बहस की है कि जब बंदा हज कर लेता है, हदीस मुबारका में है कि उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं, उसकी बख्शिश कर दी जाती है। फिर उन्होंने बड़े दीगर मुहक्किकीन मुहद्दिसीन जो 1400 साल आयमा हैं उनके अकवाल सामने रख के तत्बीक की है, कंपैरिजन किया है कि आया सगायर हज करने से सगायर सिर्फ सगीरा गुनाह माफ होते हैं या कबीरा? वो ठीक है, गुनाह तो माफ हो गए। मैं अर्ज कर रहा हूँ कि हुकूकुल इबाद भी माफ हो जाते हैं। गुनाह तो ठीक है, आपने सगायर के बारे की बात कर ली, वो तो कबीरा गुनाह में अलामा साहब वो भी चीजें आ जाएंगी ना, हुकूकुल इबाद भी। अच्छा, आप क्या कहते हैं? हुकूकुल इबाद अगर ऐसे माफ हो ना तो फिर बंदा जो चाहे बंदों के साथ करे और मैदान अरफात से निकले और मुज़दलिफा में जाके ना हाथ उठाए दुआ, मालिक के सामने तो हम सब के हाथ खड़े हैं। मालिक तो रात को भी गुफ्तगू हो रही थी, मालिक तो जिसे चाहे माफ कर दे, लेकिन ये कि हुकूकुल इबाद का मतलब ही बंदों के हुकूक हैं। तो इसीलिए अब एक बंदा जो है वो अपने बाप को गाली दे और गाली देने के बाद बुरा भला कहे, ये बात इतनी चल पड़ी है, इतनी बात चल पड़ी है, प्लीज लिसन टू मी। अब वो इतना अपने बाप को गालियां दे के मैदान इरफात से निकले, रात को मुज़दलिफा में चले जाए, आसमान तले नीचे बैठ के वो कहे मौला मुझे माफ कर दे, बाप तो राजी नहीं है, बाप ने तो उसे माफ नहीं किया है। इसलिए हुकूकुल इबाद, हकूकुल इबाद जब तक वो बंदे माफ नहीं करेंगे। देखिए ये लोग कहते हैं कि ऐसा है, ये बात चल पड़ी है कि दुरुस्त है ये गलत है, बहुत आम हो चुकी है ये बात। की वजाहत इस सूरत में चाहिए, कोई मुस्तनद हदीस है, कोई बात है, कोई मुकम्मल उलमा की इसका रेफरेंस है कि वैसे ही बात चली गई जी? किबला बात ये है कि बात तो आपने 2-3 दिन पहले कज़ाए उम्र की भी की थी, बिल्कुल ठीक है, किताबों में वो भी लिखा हुआ है कि रमजान शरीफ का आखिरी जुमा जो है उसको आप 2 रकत नमाज नफल पढ़ रहे जिंदगी की, सारी जिंदगी की जितनी नमाजें कज़ाए आप उसको क्या कहेंगे, वो भी ठीक है। हजरत बात ये है कि सारी जिंदगी की नमाजें कजा की हुई हैं जी, अब उसकी कजा तो करनी है ना आपने, ये तो नहीं है कि रमजान शरीफ बंदा पूरा साल नमाज ना पढ़े, रमजान शरीफ का महीना आए तो आखिरी जुमे पे 2 रकत नमाज नफल पढ़े कजाए उम्री के तो बाकी सारी कजा होगी, ऐसा नहीं है। ऑथेंटिक कोई हदीस इसमें हमें नहीं मिलती जिसमें हम ये बात जो सवाल आपसे किया गया के दौरान दुआ मांगे बाद माफ नहीं होते। हजरत यानी लफ्जन लफ्जन आप यू कह सकते हैं अलामा साहब कि लफ्जन लफ्जन वो चीज जो है वो आप कह रहे हैं कि ये हदीस में मौजूद ये तो नहीं, लेकिन मफहूमन ये चीज मौजूद है। जब देखें जी जी अच्छा जी हज कर लिया कि वो जो आप मीना में दुआ कर ली गई तो जब ये हदीस वाजे है कि गुनाह बख्श दिए गए, तो जब गुनाह बख्श दिए गए तो हुकूकुल इबाद में अगर नफी की गई है यानी नाफरमानी वालिदैन की गई है तो जब जो कबीरा गुनाह बख्शे जाने हैं उनमें से ये खारिज तो नहीं है वालिदैन की नाफरमानी? देखिए इससे तो फिर बड़े सवाल मैं तो सिंपल सीधी बात बता रहा हूँ कि माँ बाप की नाफरमानी करके
तो आप काबे का तवाफ भी करते रहें, आप मैदान अरफात में बैठे रहें, आप मुजदलफा में सारी रात बैठे रहें, जब तक आपका माँ बाप राजी नहीं होगा ना, उस वक्त तक जो है ना वो आपकी दुआ कबूल नहीं होगी। आपने देखे ना, आपने दिल आजारी की है, आपने अल्लाह ताला ने हकूकुल इबाद में देखें एक बेशुमार अब कुरान मजीद और सियासत्ता की हदीसों में हदें भी लगा दी हैं, ऐसे ऐसे गुनाह जिन पर हद लगा दी गई है, ठीक है ना। अब वो सजा किधर गई जिस पे हद लगती है? या मैं थोड़ी देर रुकूंगा, आप ये देखिए, आप ये बताइएगा कि गुनाह अल्लाह की ज़ात मुआफ़ फरमाती है, हज कर लिया, दुआ मांगी, तो कौन से मुआफ हुए कौन से रह गए, ये भी थोड़ा फर्क वाज़ेह कर दें आप। देखिए हकूक बख्शना अल्लाह की ज़ात ना, अल्लाह जो हकूकुल्लाह है ना, जो हकूकुल्लाह है कि हमने कुताहियाँ की हैं, हमने छोटे मोटे जो गुनाह किए हैं हकूकुल्लाह में, अल्लाह ने अपना हक माफ करना है ना, अल्लाह सब कुछ माफ कर सकता है, इसमें कोई नो डाउट, कोई शक नहीं है। लेकिन हकूकुल इबाद बंदों के हकूक हैं, किसी वक्त रब चाहे तो जिस तरह रोजे के आमद हम हदीसें यहाँ बयान कर रहे हैं जी, बिल्कुल है। लेकिन एक बंदा देखे ना, एक बंदा अपने माँ बाप की नाफरमानी करके जाता है, माँ बाप बहन भाई नाफरमानी करके जाता है, और वो सारी देखे ना हदीस तो ये भी है कि अपना कतर रहमी करने वाला वो भी जन्नत में नहीं जाएगा। अब कतर रहमी करने वाला जो है वो सात हज कर ले, जो हज करेगा वो मुजदलफा में नहीं बैठेगा, वो तो बैठेगा मुजदलफा में, वो तो रुकन है, बड़ा अहम रुकन है कि उसने अरफात से निकलना है और रात जाके उसने मुजदलफा में गुजारना करना है। हकीकत ये है कि उसको हकूकुल इबाद इसीलिए रखे गए हैं, वरना फिर हकूकुल इबाद वे तो बंदा जो उठे वो जो चाहे जिसके साथ सलूक करे, गसब है वो बेशक अपने भाइयों का माल गसब कर ले और जाए वही लूट के माल जाके तो मैदान अरफात से निकले मुजदलफा में बैठ जाए। देखें अल्लाह की बारगाह में उसकी रहमत से मायूसी तो नहीं है, लेकिन हकूकुल इबाद बंदों के हकूक पूरे करने पड़ेंगे। जब तक वो बंदा उसे माफ नहीं करेगा, ये भी किताबों में लिखा है, वो बंदा माफ करेगा तो फिर अल्लाह उसे माफ करेगा। अगर वो बंदा माफ नहीं करता, मुझे बताए ना कि वालिदैन की मैं आपको मिसाल दे रहा हूं कि एक नाफरमान वालिदैन का, नाफरमान वालिदैन का, जिस तरह वो हजरत अलकमा का वाकया मौजूद है, क्या उन्होंने हज नहीं किया था? क्या उन्होंने तवाफे काबा नहीं किया था? तो क्यों सजा दी जा रही थी? जब तक माँ ने माफ नहीं किया उस वक्त तक उनकी रूह कब से अंसरी से परवाज नहीं कर गई। बात ये नहीं है, बात मालिक के सामने तो कुछ नहीं है। मालिक अगर किसी को माफ करना चाहे तो जिसकी दिल आजारी उसी के दिल में नरमी पैदा कर दे। वो वहां बैठा हुआ मुजदलफा में, वो यहां से उसे फोन करे भी मैंने तुझे माफ कर दिया। बिल्कुल, ये दिल के अंदर नरमी जो है ये मालिक ने पैदा करनी है, और अगर मालिक नरमी पैदा कर दे तो माफ कर दे। हकूकुल इबाद बंदा माफ करेगा तो फिर अल्लाह माफ करेगा। अल्लाह साहब आपने वजाहत खूब की है, अब बताएं एक जुमले में कि जो मैंने सवाल किया, जो आपने वजाहत की, हम किस मोड़ पे खड़े हो जाएं, क्या होना चाहिए, किस कौन से गुनाह बख्शेंगे, कौन से अदा करने हैं हमने हकूक जो अल्लाह की ज़ात पे राजी होगी? देखें जी, वो ऐसे गुनाह के जिन पर हदें लगी हुई हैं वो माफ होंगे, वो जिनका ताल्लुक मखलूक के साथ, जिनका ताल्लुक हुकूकुल इबाद के साथ है ना, हुकूकुल इबाद के साथ। हदीस तो मौजूद है कि जिसने हज किया, हज करने के बाद सही मानों में सच्ची तौबा कर दी है, वो वापस आएगा तो वो ऐसे होगा जैसे उसकी माँ ने उसे आज जाना। हदीस तो मौजूद है, लेकिन यह है कि हुकूकुल इबाद का ताल्लुक हिसाब किस चीज का होगा? अगर हिसाब इसी चीज का है ना कि आपने बंदों की नाफरमानियां की हैं, फिर हमसायों के हकूक आ गए, रिश्तेदारों के कहाँ गए, अब ये भी तो हदीस है ना कि कता रहमी करने वाला जन्नत में नहीं जाएगा जी, सिला रहमी करने वाला जो है जन्नत उसकी इंतजार करेगी। तो फिर कता रहमी करने वाला, माँ बाप की नाफरमानी करने वाला, वो मुजदलफा में जाके बैठ जाए, दुआ मांगता रहे। इसका मतलब ये बात दुरुस्त नहीं थी, साफ जाहिर है, ठीक साफ जाहिर है कि इसमें मालिक की मर्जी आ जाती, खामोशी हमारी इसलिए हो जाती है, ठीक खामोशी इसलिए आप जो है ना क्लियर पूछना चाहते हैं, खामोशी इसलिए। आप जानते हैं कि जो हमारे सवाल करने वाले बहुत दोस्त अहबाब हैं, उनको भी वजाहत इस हवाले से चाहिए होती है कि हमें बहुत आसान तरीके से बताया जाए कि ये चीज ऐसे है या नहीं है, तो फिर आप लोग यकीनन उलमा यहाँ बैठे हैं रहनुमाई के लिए। ये उनके लिए आसान ये है कि अगर आपने हकूकुल इबाद पूरे कर दिए हैं, बिल्कुल ठीक, आप अगर कोई नाराज है तो उसको मना के तो फिर जाएं वहाँ, बिल्कुल ठीक, और जाके बैठें, अल्लाह आपकी फिर इंशाल्लाह करम हो जाएगा। ये तरीका भी हो सकता है कि जो आपसे नाला है, अक्सर होता है जिसने उम्रे पे जाना आज पे मिल के नहीं जाता, बिल्कुल ऐसे तो कई ऐसे भी वो कहते हैं छोड़ो
मेरा और मेरे रब का ताल्लुक है, मैंने इसे क्या मिला। वो हमारे एक भाई ने भी अभी सवाल किया था, उनको चलो रहनुमाई हो जाएगी, जरा आप उनकी रहनुमाई कर देंगे। हाँ अलाम साहब, उन्होंने सवाल हमदा साहब को फैसलाबाद से थे, कहते कि मैं नमाज पढ़ लेता हूँ रोज़ा रख के, लेकिन बहुत कम पढ़ी जाती है, तो जो मेरे दोस्त हैं जो नमाजी हैं वो मेरा मजाक उड़ाते हैं, तो मैं मुझे क्या करना चाहिए? तो आप उलमा हैं, आप उनकी रहनुमाई करेंगे, उनको नमाज भी पढ़नी चाहिए, मजीद क्या करना चाहिए वो बताएं हमको। ये वैसे सबसे पहले तो उन्हें भी समझना चाहिए कि तदही मजाक उड़ाना जो है इस शरण किसी का, और वो भी जो अल्लाह ताला का फ़र्ज करदा हुक्म है नमाज, उनको प्यार से समझाए कि ये जब मैं फर्ज अदा करता हूँ मतलब तुम भी दिलाजारी जो है ये हराम है किसी मुसलमान की, और अच्छे काम से मना करना ये वैसे भी शैतानी फेल के अंदर आता है, तो लिहाजा उनको भी ये प्यार से समझाए कि शरीयत से मना करना नमाज से समझा रहे हैं, उनको क्या समझाए, तो समझा रहे हैं मतलब ये वो समझा तो हाल तो फिर प्यार से समझाना ही है ना, कोशिश ही करते रहना है ना, हमारे जिम्मा तो यह है कि कोशिश की जाए कि वो नमाज की बरकतें बताए, नमाज के फजाइल बताए, उन्हें समझाए, समझाने से आगे किबला और क्या तरगीब ऐसी तरगीब ही दिलानी है, दिल में ख्याल आ जाए। जी साहब, आप मैं अपना सुल्तानी साहब सिंपल जैसे समझा देता हूँ, या तुम नबी से बढ़ के तो नहीं होना। मेरे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में जब नमाज पढ़ रहे होते कुरैश मक्का मजाक नहीं उड़ाते थे, ओझलियां नहीं सरकार पर लाके फेंक देते, नबी से तो बढ़कर नहीं है ना। तुम नमाज पढ़ो, नमाज उन लोगों की तरह, नमाज तो रब की पढ़ रहे हो ना, अगर वो मजाक उड़ाते हैं तो उड़ाने दो, वो नमाजी हैं मजाक करने वाले, उनकी नमाजें फिर कबूल करने वाले, उनकी नमाजें कबूल हैं, वो तो मालिक देख रहा है ना, वो मालिक देख रहा है। लेकिन ये जो शख्स हमजा साहब ने जो सवाल किया है ना, तो मैंने इसे कहा है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ भी तो ये सलूक होता था ना, जब आप खाना काबा के अंदर नमाज पढ़ रहे होते थे, कुरैश मक्का मजाक उड़ा रहे होते थे, ओझनियां आप पर ला के फेंक रहे होते थे, तो इसलिए ये चीजें भी हुकूक के लिए बाद में आती है ना, कि बंदों के पे हक है, तो एक बंदे का ठठा करे, मजाक उड़ाए और खुद भी नमाज पढ़ने वाला हो और चले जाए कि उसको समझाए प्यार से, मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, ये भी तो दिल आजारी और बंदे के हुकूक। एक होता है मजाक, एक होता है मिजा, नहीं ये मजाक की बात है, मजाक की बात नहीं, ये मजाक है। शरा में जब शरीयत की तरफ हम चले जाएंगे ना, तो शरीयत में तो ये जायज ही नहीं है बेसिकली, अगर कोई ऐसा कर रहा है वो नमाजी है। क्या वो इसलिए कर रहे हो कि या शायद ये बातें ये सुने और फिर ये पक्का नमाजी बन जाए, क्या ये नियत दुरुस्त है उनकी? देखें आजमाइश भी तो हो सकती है ना, बिल्कुल आजमाइश भी, अगर एक बंदा देखें नेकी की तरफ जाता है तो नेकी की तरफ रुकावटें तो होती है ना, शैतान ये ऐसे समझ ले हमजा साहब के शैतान अपना हर एंगल से हरबे इस्तेमाल करता है। अल्लाह साहब ये क्यों नहीं कहते हमजा को कि नमाज पढ़ा करे? मैंने उसे पहले कह दिया है कि हमजा साहब आप नमाज पढ़ें, हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम काबे के अंदर नमाज पढ़ते थे, कुरैश मक्का उनका मजाक उड़ाते थे, ओझनियां उनके ऊपर फेंकते थे, अल्लाह सरकार अपने रब की नमाज पढ़ रहे होते थे, तुम नमाज पढ़ो, छोड़ो इन बातों को, रोजा ये शैतानी अरबे हैं, ये शैतानी अरबे हैं, कोई रस्ते में रुकावट डाल दी, कोई मजाक उड़ा दिया, किसी ने पीछे से आवाज कस दी, किसी ने कुछ कह दिया, है ना, ये तो मुसलमान है, कौन तो उसके दोस्त है, इसके मुसलमान है, शैतान भी तो साथ है ना, शैतान भी साथ है, रमजान में तो बंद नहीं हो जाता, रमजान में बंद हो जाता है, वो बड़े शैतान बंद होते हैं, छोटे चल रहे हैं साथ, हर बंदे के साथ रब ने एक शैतान पैदा किया, आपको पता है ना। मुख्तसर ये है उनके लिए कि नमाज की जो तरगीब देने वाले हैं वो इस अंदाज में तरगीब दिलाएं उनको प्यार से मोहब्बत से, कि ना तो उनके दिल आजारी हो और उनके दिल में ख्याल पैदा हो जाए कि मैं कल से अगर दो नमाजें पढ़ता हूँ तो मैंने कल से पांच पढ़नी है। अच्छी बात, बिल्कुल ऐसे मतलब भाई जहाँ रोजा रख रहे हैं वहाँ पे ये इरादा भी कर ले नमाज अदा कर ले, नमाज पढ़े, आपको क्या गरज किसी के साथ, जो मर्जी कहता रहे नमाज पढ़े। नाज़रीन मोहतरम, मैं नहीं, लोग कहते हैं हमारी जो गुफ्तगू है, किसी को एक दो दफा कह दें कि जनाब नमाज ही पढ़ ली, अगर हम मौलवी साहब तुसी ठेका ले लिया चीज का, बिल्कुल नमाज रब दी पढ़नी जो दिल करे, तो कई दफा ऐसा लोग आगे से जवाब देते हैं जनाब तुसी ठेका ले लिया चीज का, असी नमाज पढ़िए ना पढ़िए, असी कहने जनाब साडा फर्ज है, साडी रब ने तबलीग करना फर्ज है, साडी ड्यूटी है, असी कहने का बेशुमार बातें सुनना, ऐसे होता ना कि अजान हो गई है तो कोई दोस्त खड़े हैं तो कोई नमाज पढ़ने जा रहा है तो किसी को दावत दे देता कि आए नमाज पढ़ने चलते हैं, अब जो नहीं जा रहा या दावत जो देने वाला है वो अपनी तरफ से अपना हक अदा कर रहा है, मोहब्बत से कह रहा है, प्यार से कह रहा है, इतना तो काफी है। साहब आप बिलीव करें कि ऐसे ऐसे तल्लक वाले दोस्त हैं कि पहले रोजे से उन्हें कह रहे हैं कि रोजा रखो, नहीं रखते
जब मुलाकात फिर कहते हैं रोजा रखो, नहीं रखते। यानी आज हमने 13वें रोजे की सहरी करनी है, रात को भी उन्हें कहा है कि पागलो रोजा रखो, सेहतमंद हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें जवानी दी है, फिर नहीं रखते। अगर हम ये समझें कि यार एक दफा कह दिया बस ठीक, नहीं, हमने कहते रहना, हमारा फर्ज है, हमारी ड्यूटी है। बिल्कुल ठीक। इसी वजह से तो उम्मत, ये कुंतुम खैरा उम्मत उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे मेहमान हैं, अलादिता साहब जो आए हैं, और उनके साथ भाई हमारे फैजान कादरी साहब जो सियालकोट से आप भी आए हैं। इंशाल्लाह आपसे भी कलाम सुनेंगे। अभी अलादिता साहब से गुजारिश है, खूबसूरत बड़े अंदाज में यकीनन आप पढ़ते हैं और इंतखाब भी आपका अच्छा ही होता है, तो आज भी नात रसूल मकबूल सुनाकर हम सब के दिलों कुलूब व ज़हन को मुनव्वर फरमाएं। बिस्मिल्लाह। असा छड़ना नहीं, सोना दाम तेरा सा छड़ना नहीं, आका दाम तेरा सानू तांगा तेरे दीदार दिया, बैठो महफिल च नक्शा मदीने दा ले, बैठो महफिल च नक्शा मदीने दा ले, गल्लां कर दे रवो लब दे यार दिया, असां छड़ना नहीं। रो रो के ओनू याद करते सही, कमली वाले दे हिजर च मरते सही। रो रो के ओनू याद करते सही, कमली वाले दे हिजर च मरते सही। आका तैनू मदीने च सद लैन गे, आका तैनू मदीने च सद लैन गे, वेखी जाके बहारा दरबार दिया, असा छड़ना नहीं। और डोर सावा दी टुट दी ए टुट लैन दे, ऐ जबी ओदे कदमा च झुक लैन दे, डोर सावा दी टुट दी ए टुट लैन दे, जबी ओदे कदमा च झुक लैन दे, इजराइला के फिर मेरे साले लवी, इजराइला के फिर मेरे साले लवी, गलियां तक लैन दे सरकार दिया, सा छड़ना नहीं। सोना दाम तेरा सानू तांगा तेरे दीदार दिया, और वेखो पत्थर भी जिसदा कलमा पढ़न, जिदा पैगाम सुन के ते रुख टुर पवन, वेखो पत्थर भी जिसदा कलमा पढ़न, जिंदा पैगाम सुन के ते रुख टुर पवन, गारा विच पै ओ रोवन साडे लई, गारा विच पै ओ रोवन साडे लई,
रहमतां वेख लो गम खार दिया असा छड़ना नहीं। हसले कलाम अर्श दे राया फर्श दे वालिया भर दो झोली मेरी सदका हसनैन दा अर्श दे वालिया फर्श दे वालिया भर दो झोली मेरी सदका हसनैन दा आका नजरे करो सोना रख ना बरा ए जहीर जय गुनागार दिया असा छड़ना नहीं सोना दाम तेरा सानू तांगा तेरे दीदार दिया बैठो महफिल च नक्शा मदीने दा लै गल्ला करदे रवो रब दे यार दिया। बहुत खूब जनाब माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लामा इकबाल साहब फरमाएगा कि जो आज हुकूकुल इबाद पर हम बात कर रहे हैं हुकूकुल इबाद और बिलखुसूस पड़ोसियों के हुकूक के हवाले से कुरान पाक में मुतअद्दिद मुकामात पर आया कितनी आयात हैं और कहां कहां रब्बे कायनात ने पड़ोसियों के हुकूक की बात की है आयात बताइए कि कुरान पाक के रेफरेंस से। आप कुरान करीम में जहाँ अल्लाह ताला ने अपने हुकूक बयान किए वालिदैन के वहाँ रिश्तेदारों के और वहीं अल्लाह ताला ने सूरतुल निसा में सूरतुल बकरा में और दीगर कई मकामात पे अल्लाह ताला ने हमसायों के साथ सिला रहमी का हुक्म इरशाद फरमाया है और ऐसे ही हुजूर सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाती है मिश्कात शरीफ की मुस्लिम इमाम अहमद बिन हम्बल की हदीस मुबारक है कि हुजूर सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम इतने ज़्यादा अहकाम हमसायों के बारे में अल्लाह ताला की तरफ से महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लेकर तशरीफ लाते कि आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जैसे विरासत में हमसायों को के का हकदार बना देगा हमसायों का घर वाले को ये इतने ज़्यादा हकूक बयान किए जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए और अम्मा आयशा सिद्दीका फरमाती है हमें भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसायों के हकूक कसरत से बयान फरमाए यहाँ तक कि हुजूर सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हमसाए के ऊपर पाँच हक हैं अल्लाह अकबर दीगर भी मतलब चार छः दस बारह इस तरह मुख्तलिफ तुर्क और असानीद और मुख्तलिफ अल्फाज के साथ अहादीस मुबारक आई हैं मुसलमान के मुसलमान पर पाँच हक हैं हमसाए के ऊपर पाँच हक हैं कि जब वो बीमार हो उसकी इयादत की जाए जब वो भूखा हो उसको खाना खिलाया जाए जब उसे खुशी पहुँचे तो उसको मुबारकबाद दी जाए जब उसे पैसों की हाजत हो उसकी मदद की जाए जब वो फौत हो जाए तो उसका जनाजा पढ़ा जाए और दीगर भी हुजूर सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसायों के हुकूक के बारे में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसायों का इतना ख्याल रखते हैं मिश्कात शरीफ की हदीस मुबारक है कि मुझे फरमाते हैं आयशा जब तुम खाना बनाने लगो तो खाने में शोरबा ज़्यादा बनाया करो ताकि हमसायों में भी उसको तकसीम करो भेजा करो ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरगीब दिला रहे हैं हमसाए के बारे ठीक है जी अल्लाह सब फरमाएगा जैसे फैसलाबाद से हमजा ने कॉल की थी और हमजा ने कहा कि मैं दो नमाजें एक पढ़ लेता हूँ कभी तीन पढ़ लेता हूँ पांच नहीं पढ़ी जाती नमाज ये भी वजाहत हो जाए कि हमजा साहब की कॉल और हमारी गुफ्तगू सुनकर ये सवाल मजीद आया मजीद जो है सवाल ये है कि दो तीन नमाजें पढ़ ली बाकी ना पढ़ी
तो रोज़ा वो रख रहा है, कोई ऐसा शख्स के वो रोज़ा रखे और नमाज कभी एक पढ़ ली, कभी दो पढ़ ली, कभी तीन पढ़ ली, तो जो नमाजें उसकी रह जाएंगी दो या तीन, तो उससे क्या नमाजें तो ऑलरेडी फ़र्ज़ है ना, वो तो हमने नमाज तो कायम कर दी, मगर रमज़ान में रोज़े रखे हमने सारे और नमाजें दो तीन पढ़ी तो बाकी हमने नहीं पढ़ी, तो वो ना पढ़ने से क्या रोज़े का अजर में कमी आ जाएगी, क्या रोज़े की फर्जियत में उसके सवाब में कमी होगी, या नमाज का मामला अलग है? देखें, जैसे नमाज फ़र्ज़ है वैसे रोज़ा भी फ़र्ज़ है जी। ठीक है, पहली बात तो ये है कि साहिल जो सवाल कर रहा है उसे कोशिश करनी चाहिए, नमाज किसी हाल में भी उसकी माफ़ी नहीं है, वो रमज़ान हो या गैर रमज़ान हो, वो नमाज पूरी पढ़नी चाहिए उसे। रहा सवाल ये है कि वो दो नमाज़ें पढ़ता है या तीन छोड़ता है, या तीन पढ़ता है दो छोड़ता है, रोज़े रखता है, रोज़े का एक अपना सवाब है, वो उसको मिलेगा, वो उसको ज़रूर उसमें कमी तो नहीं होगी? नहीं नहीं, रोज़े का अपना सवाब है, रोज़े मिलेगा। अब चूंकि ये रिलेटेड हैं, रोज़ा एक ऐसी इबादत है जिसमें बाकी भी सारी इबादत शामिल हैं, रोज़े के अंदर नमाज भी शामिल है, रोज़े के अंदर ज़कात भी शामिल है, यानी हम सदका खैरात करते हैं ये भी रोज़े के अंदर शामिल है। रोज़े की देखें ना एक सपोर्टिंग होती है कि कोई भी काम हो आप उसे जब सपोर्ट करेंगे तो वो और ज़्यादा उसको मतलब कि तरवीज मिलेगी, उसे तरक्की मिलेगी, वो और ज़्यादा उसकी खूबसूरती नुमाया हो जाएगी। रोज़ा रख कर अगर बंदा नमाज ना पढ़े तो वो वैसे ही फीलिंग करेगा कि यार मैंने नमाज नहीं पढ़ी। तो देखें नमाज का मतलब दिल में भी ख्याल आता रहेगा, दिल में भी ख्याल आता रहेगा। तो इसलिए अगर आप समझते हैं कि मेरा रोज़ा खूबसूरती के साथ अल्लाह के हुजूर में मकबूल हो जाए तो फिर आपको नमाज एक जुमले में अगर आप जवाब दें, एक शख्स नमाजें पढ़ता है कभी नहीं पढ़ता मगर रोज़े रखता है तो उसके रोज़े कबूल हैं? जी रोज़ा बिल्कुल, रोज़ा उसका कबूल है, रोज़े का सवाब अपना है, रोज़ा उसका फ़र्ज़ अदा हो रहा है, वो अपना फ़र्ज़ अदा वो फ़र्ज़ अदा हो रहा है। अगर नमाज छोड़ रहा है तो उससे उसके बारे में पूछा जाएगा। लेकिन जवाब सुनकर कोई भी हो वो अब इसी चीज़ को वतीरा ना बना ले कि रोज़े रखी जाए तो नमाज ना पढ़ी जाए। ये तो राम साहब आपकी बात बिल्कुल बुझा है, लेकिन जो रोज़ा रख रहा है उसे चाहिए कि फ़र्ज़ की तकमील की तरफ भी आए। देखें जी, अगर बंदा रोज़ा रखता है ना, जिस तरह एक बंदा इतकाफ बैठता है, अब इतकाफ बैठने वाला क्या है कि मैं इतकाफ बैठ जाऊँ मैं रोज़ा ना रखूँ, अब इतकाफ जो हमारा है फ़र्ज़े किफ़ाया जो है इसके लिए रोज़ा तो वैसे ही शर्त है। आपने बड़ी खूबसूरत वो बात कही, मतलब अगर आप हैं या हम लोग हैं कोई भी है, अगर वो बंदा रोज़ा रखता है नमाज नहीं पढ़ता है पाँच वक्त की, तो वो रूहानियत तो मिलती नहीं है, हासिल ही नहीं होती ना। साफ जाहिर है, देखे ना नमाज की एक नमाज का एक अपना हुस्न है, जी जी जी। रोजे का एक अपना हुस्न है, आप इस हुस्न में अजाफा क्यों नहीं करते? ऐसा कि रोजा रख लें और नमाज ना पढ़े, ये तो वैसे ही नामुनासिब चीज है ना। जब दोनों चीजें हो जाएंगी दोनों चीजें हो जाएंगी। एक बात जो समझ में वो ये भी है, सवाल का जवाब ये भी जो आपने दे दिया है, अगर नमाज कभी पढ़ी कभी ना पढ़ी, रोजा रखा तो रोजा आपका हो जाएगा, रोजा हो जाएगा। ये बात नाज़रीन रोजा क्लियर हो चुकी है। ये अगली बात तरबियत की, जान बूझ के नमाज ना छोड़े, जान बूझ के ना छोड़े, अगर नमाज रह जाती है उसकी कजा कर ले, रोजा हो जाएगा। गर्मियों के रोजे ना नेकी जाते हैं लोग रख के, फिर वैसे भी मगरिब में उठ जाते हैं। मगरिब साहब नेकी ऐसी चीज है, नेकी ऐसी चीज है कि वो आप राई बराबर भी करें ना तो नेकी जाया नहीं होती, गुनाह नेकी से खत्म हो जाता है, नेकी खत्म नहीं होती। बिल्कुल ठीक है, और नेकियों का सिलसिला जारी रहना चाहिए नाज़रीन, और नेकियों का ये मौसम है, मौसम बहार इसे कहेंगे, कि नेकियों का ऐसा मौसम है वाहे रमजान। नमाज छोड़नी क्यों है? नमाज एक फर्ज का 70 फर्जों के बराबर सवाब है, आपको क्यों छोड़ते हैं? क्यों छोड़ते हैं जी? नहीं छोड़नी चाहिए। नफल पढ़ते हैं तो फर्जों का सवाब लें, एक फर्ज अदा करते हैं तो 70 फर्जों का सवाब लें, ये कुताही छोड़ दें आप। जो भाई जिन्होंने सवाल किया, चाहिए कि इंसान अपने आप को बदले, तरबियत होनी चाहिए। अगर आप कल तक छोड़ते थे तो आज की सहरी करने के बाद इरादा करें। और जिसने पांच नमाजें पढ़ी, जिसने सवाल किया ना, हो सकता है मे बी के सहवन उसकी नमाज छूट गई जी, ऐसे ही और उसके जेहन में ये सवाल हो। मतलब तो अगर बहुत सारे लोग क्लियर करने के लिए, बंदा सोया हुआ है नमाज कजा हो गई, बंदा सुबह नहीं उठ सका जिस तरह बगैर सहरी के रोजा रख लिया नमाज कजा हो गई, तो इस सूरत में रोजा उसका हो जाएगा, रोजा हो जाएगा नमाज कजा। लेकिन कुछ मसरूफियात हैं, अगर सफर है, कुछ मामलात हैं, तो एक दिन दो दिन अगर नमाज तरक हो भी गई है तो उसको मामूल ना बनाया जाए। जी मामूल रोजा हो जाएगा, वो रोजा रख रहा है रोजा हो जाएगा, नमाज जो छूटी है उसकी कजा कर लें। सर ऐसा शख्स है जो रोजे रखता है, उसको ट्रैवलिंग भी करनी पड़ती है मगर उसके बावजूद उसने कभी रोजा नहीं छोड़ा, रोजा रखता है हर हाल में। वकास साहब इसलिए सवाल की गहराई तक जाते हैं कि ये खुद अलामा है। नहीं मैं तो इस पूछ रहा हूँ कि बहुत सारी चीजें नाजरीन तक आए और नाजरीन उससे सीखें।
ये लर्निंग प्रोसेस है आप जी जी, दीन सिखाने के लिए बिल्कुल। मैंने तो कहा कि लर्निंग प्रोसेस माद से लाह तक चलता जी, ऐसे ही ऐसे ही बिल्कुल। बुढ़ापे में जाके भी ये बंदा लर्निंग प्रोसेस, ये नमाज छोड़ना कबीरा गुनाह है। अच्छा जी, और हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि गुनाह जो है इसकी 10 नहूसते हैं। सबसे पहले तो अल्लाह ताला नाराज़ होता है, यानी कि ये हमें इसका ताल्लुक है फीलिंग के साथ, हम महसूस करें कि हम नाफरमानी कर रहे हैं और नाफरमानी किस रब की के जो सब का पालनहार और हर चीज़ हमें देने वाला है। फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं जब कोई बंदा एक गुनाह करता है उसकी 10 वबाल हैं, 10 नहूसते हैं। सबसे पहले गुनाह करने से अल्लाह ताला नाराज, नमाज ना पढ़ना ये गुनाह करना क्या? नमाज ना पढ़ना, नमाज छोड़ देना, हाँ, ये क्या ये गुनाह है? बिल्कुल गुनाह है। अच्छा। अल्लाह ताला की नाफरमानी है जी। इसी को मसीहत कहते हैं, नाफरमानी को। बिल्कुल ठीक। तो अल्लाह ताला की नाफरमानी है, उसके प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी है। ये फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला के कौल का मैं वो मफहूम पेश कर रहा हूँ। और फिर जन्नत नाराज होती है, जहन्नम का बंदा मुस्तहिक बन जाता है और फरिश्तों को लिखने की ज़हमत देता है और फिर फरमाया कि फरिश्तों को गवाह बना लेता है बंदा जब कोई बंदा गुनाह करता है। इंसान से गुनाह तो सरदर्द होते हैं, ये निसियान से भी है, अल्लाह की तआला माफ भी फरमाने वाली है। असल में तरगीब देना कि फराइज की पाबंदी ये बहुत बड़ी बात है, कभी कभी इंसान में रह जाती है फराइज की तकमील में, मगर तरबियत बहुत बड़ी बात है। इस्लाह का जो अमल है वो जारी रहना चाहिए। तो गुनाह होते हैं लेकिन गुनाहों की से अल्लाह की ज़्यादा माफ भी फरमा देती है। बिल्कुल साफ जरा, ये चीजें हुकूकुल्लाह में है ना जी जी, जो आपका टॉपिक है हुकूकुल्लाह में है। तो इंसान कसदन ना करे, कसदन ना करे, सहवन चूंकि इंसान नसीहा से है, अगर सहवन उससे हो गया तो अल्लाह माफ कर। नाज़रीन वक्फा हम यहाँ पर ले रहे हैं, वक्फे के बाद इंशाल्लाह मुलाकात आप लोगों से दोबारा करेंगे साहर के ट्रांसमिशन में, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन खुश आमदीद कहेंगे आप तमाम देखने और सुनने वालों को एक मरतबा फिर सहर की इस ट्रांसमिशन एहतराम रमज़ान में। हमारे साथ उलमाए किराम मौजूद हैं जो आज के टॉपिक पर गुफ्तगू कर रहे हैं। आप लोगों के सवालात भी लाइव कॉल्स के ज़रिए हमें मिल रहे हैं जो हम अपने उलमा के सामने पेश कर रहे हैं और उनके जवाबात भी आप लोगों तक पहुँच रहे हैं। हमारे मोहतरम मेहमान फैज़ान क़ादरी साहब जो कि सियालकोट से तशरीफ़ लाए हैं, नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनते हैं हज़रत मुज़फ़्फ़र वासी साहब का एक कलाम पढ़ने की सआदत हासिल करेंगे, उसके चंद अशआर बिस्मिल्लाह कीजिए। जहां भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं, जहां भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं। सरे आईना सुनते हैं, पसे दीवार सुनते हैं। मेरा हर सांस उनकी आहटों के साथ चलता है। मेरा हर सांस उनकी आहटों के साथ चलता है। मेरे दिल के, मेरे दिल के, मेरे दिल के, मेरे दिल के
रखने की भी वो रफ्तार सुनते हैं मेरे दिल के धड़कने की भी वो रफ्तार सुनते हैं मैं सदके जाऊं उनकी रहमतुल लिल आलमीनी के मैं सदके जाऊं उनकी रहमतुल लिल आलमीनी के पुकारो चाहे जितनी बार वो हर बार सुनते हैं पुकारो चाहे जितनी बार वो हर बार सुनते हैं मुजफ्फर जब किसी महफिल में उनकी नात पढ़ता हूँ मुजफ्फर जब किसी महफिल में उनकी नात पढ़ता हूँ ईमान है वो भी मेरे अशआर सुनते हैं मेरा ईमान है वो भी मेरे अशआर सुनते हैं सरे आईना सुनते हैं पसे दीवार सुनते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह बहुत खूब जनाब माशाल्लाह अल्लाह साहब फरमाइएगा कि हमसायगी जो है हमसाया पड़ोसी मालिक भी होते हैं जो जहाँ इंसान का घर है तो साथ वाले घर भी पड़ोसी के ज़ुमरे में आते हैं कितने घर जो हैं उसको पड़ोस में शुमार किया जाए कि ये हमारे पड़ोसी हैं हमसाए हमारे हुज़ूर सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक आकल इस्लाम ने इरशाद फरमाया कि इंसान के घर के 40 घर सामने 40 पीछे 40 दाएं 40 बाएं ये इंसान के हमसायगी में घर 40 दाएं बाएं सामने पीछे 40-40 घर चारों तरफ जो हैं इंसान के हमसायों में शरीयत में आकल इस्लाम ने शामिल फरमाए हैं तो ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुहक्किकीन इस हदीस मुबारक की शरह में फरमाते हैं आकल इस्लाम ने इतना वसी कॉन्सेप्ट जो है अता फरमाया कि हमसायों में इतने इतने लोग इतने इतने घर शामिल हैं अच्छा अब साथ में ये बताइएगा ना सर फिर मैं आपकी तरफ आता हूँ कि साथ वाला जो घर है हमारे घर के साथ वाला घर है आपने जैसे बयान किया कि कुछ चीज़ पकाई जाए तो उनको दी जाए अगला जो आपका हमसाया है वो उस चीज़ को पसंद नहीं करता कि तुम मेरे घर ना आओ ना चीज़ें भेजो भाई अजीब उसका अपना एक मिजाज ऐसा है कि बस वो तलखी है उसके मिजाज में तो उस हमसाये के क्या सलूक कर रहा है उसके साथ क्या हुक्म है इस बारे में सिला रहमी की जाएगी बार बार तरगीब भी दिलाई जाएगी कि भाई तो वो हदीस मुबारक के तोहफा दो तोहफा इससे मोहब्बत बढ़ेगी तरगीब बात ही नहीं सुनना चाहता तो क्या तरगीब देनी आप तो नाम भी सुनता हो तो जाहिर बात है फिर भी यहाँ आज इस्लाम के अंदर तो जिस तरह रवायात का मफहूम है कि मुहदसिन फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू जहल के बारे में पता था कि उसने इस्लाम नहीं लाना हतम अल्लाह अला कुलूबिहिम का मिज़दाक बन चुका था
लेकिन हुजूर सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तो हजार दफा जो है तो आका की सीरत है, तो आका अलैहिस्सलाम की सीरत को ही तो हमने अपनाना है कि बार बार जो है जो इतना आप जर्फ समझते हैं इस मुआशरे में है, या जो भाई भाई से बात नहीं करता है तो नहीं जर्फ, लेकिन जो इस्लाम की के शार हैं, जो पहचान है, इस्लाम की बुनियाद है, उस पर अमल करते हुए हमारे जिम्मा करम जो आपका सवाल है वो जवाब तो फिर वही आएगा कि हमने जहां तक हो सके अकेले फरमाते मिलो खुले चेहरे से, मिलो मुस्कुराकर खुशखुल की, कि इसको सदके से भी ज्यादा, उस सदके से ज्यादा अल्लाह के कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है कि उस सदके से सदका देकर जतलाने से बेहतर है कि अच्छे अखलाक से गुफ्तगू किसी के साथ की जाए। तो हमसायों के साथ जो है उसको तरगीब दिलाई जाए, हमसाये के बहुत ज्यादा हकूक हैं, इतना तो, इतनी तबलीग कौन करता है लम्हा साहब कि उसको बताया जाए, तो करनी चाहिए ना, इसीलिए तो आपने ये इतनी हसीन बदम सजाई है दीन से सिखाने के लिए। हम तो उलामा तो सिखाएंगे, लेकिन मैं पड़ोस की बात करूं जी लम्हा साहब, एक तो पड़ोसी एक दो हैं, तीन हैं, चार हैं, एक बहुत अच्छा है, खैरखा भी है, और हर बड़े त्योहार पर जो इस्लामी त्योहार हमारे ईदैन है या कोई खुशी का मौका आता है वो चीजें भेजता भी है। अगला शख्स इसको एक्सेप्ट नहीं करता और वो अच्छा इसको समझता भी नहीं, कहता तुसी अपने कार तुसी अपने कार, उसके साथ क्या हमने सुलूक करना है, उसके बारे में क्या हुक्म है? देखें, अगर वो अच्छा नहीं है तो आप भी रवैया उसी जैसा रखेंगे तो आप भी उसी तरह हो जाएंगे, इसलिए रवैये तो चेंज होंगे ना। अगर आपका रवैया अच्छा है तो आप देखें ना, आप सलाम इस्लाम को फैलाओ, आप जब भी जाएंगे अपने हमसाये के साथ मिलेंगे, अपनी गली में जाएंगे, अपनी स्ट्रीट में जाएंगे, आपने तो उसको सलाम करना ही करना है। वो आगे से नहीं जवाब देता कितनी देर है, आप इस तरह देखें ना कि आप रोजाना एक बंदे को तबलीग कर रहे हैं, ऐसी आइडियल सूरत आपको नजर आती है ऐसे? जी किसी मायूसी तो वैसे कुफर मायूसी की मैं बात ही नहीं कर रहा, मैं आइडियल सूरत की बात कर रहा हूँ। बिल्कुल आइडियल सूरत आल ये इस्लाम क्यों फैल रहा है, देखे ना, अगर अगर हमें ये पता है कि हमारे चैनल पे ये गुफ्तगू हो रही है इसके असरात ही हैं, हम हमें इन चीजों से गर्ज नहीं है कि असरात आगे जा रहे हैं या नहीं जा रहे, हम अपना फरीजा अदा कर रहे हैं। देखे ना, बिल फर्ज आपकी गली में 40 घर रहते हैं, ठीक है, 40 घरों में अगर 5 घर ऐसे भी हैं जिनके तेवर अच्छे नहीं है, जिनका एटीट्यूड अच्छा नहीं है, जिनका अखलाक अच्छा नहीं है, तो आप 35 को तो ना छोड़ें। जब फिर ये है कि एक डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वाला सिस्टम भी चल सकता है ना, कि हो सकता है कि आपके सलाम करने से या मिलने से अगर उसका एटीट्यूड ठीक नहीं है तो आप दूसरे को कह दें। सर लोगों के मिजाज मुख्तलिफ होते हैं, मैं यहाँ यस करना चाहूंगा, फॉर एग्जाम्पल वो आपसे अच्छा सलूक नहीं करता या अच्छा नहीं समझता कि आप घर में आए या कोई चीज लेकर आए या कोई जो ना ऐसा मामला करे, तो उसके साथ कुछ भी मामला ना करना, उसके यहाँ कोई चीज ना भेजना, खामोशी इख्तियार करना, ये जो खामोशी इख्तियार करेगा इसके लिए तो कोई गुनाह नहीं है ना। अगला शख्स उसको परेशान करता है, उसकी बात नहीं सुनता और वो अच्छा समझता भी नहीं, ये खामोश हो जाए इसके लिए ये बेहतर है क्या? देखें, इन्नमल आमालो बिनियात, तुम्हारी नीयत पे तुम्हें अजर मिलना है, तुम्हारी नीयत ये है कि ये बेहतर हो जाए, आपने आपने उसको बेहतर करना है। अगर उसका एटीट्यूड ठीक नहीं है तो आप वाया इनडायरेक्ट भी तो उसके साथ गुफ्तगू कर सकते हैं, हो सकता है कि आपके मिलने से उसको चिढ़ो, दूसरा हमसाया उसे मिले तो वो आपका पैगाम उसी तक पहुंचा दे, वो दरमियान देखे ना, कोऑर्डिनेशन भी तो हो सकती है ना, कि एक दरमियान में शख्स है जो आप दोनों के दरमियान रवैये तब्दील कर सकता है, तो आप उसके रवैये को ना देखें, आप चूंकि बीइंग द मुस्लिम आप अपना रवैया दुरुस्त रखें, वो गुजरता है आप सलाम उसे करें, एक सूरत आप कोई भी उसकी, और सबसे ज्यादा उसके रवैये को बदलने के लिए मैं आपको सोल्यूशन दे रहा हूँ, सबसे अच्छा जो है अगर उसके अंदर कोई ऐसी मुश्किल पेश आ गई है ना, आप सबसे पहल करके उसके घर तशरीफ ले। ये तो अहम बात कर रहे हैं, चले जाएं आप। एक अवामी बात है जहाँ मोहल्लों का सिस्टम है हमारे यहाँ, उसकी एक वो इस्लाम सोसाइटी है अवामी, दुरुस्त भी मैं जो कर रहा हूँ इस्लाम है ये अवामी, वो आपने जवाब दे दिया, मैंने तो एग्री किया ना, मैंने बोला आपने आपने वो जवाब, बड़ा जमहूरियत, मैंने बोला कि आपने वो सही दुरुस्त जवाब दिया, अच्छा तरीका है। एक वो सोसाइटी है या ऐसे लोग हैं कि जहाँ हम एक को पता नहीं मेरे साथ कौन रह रहा है, मेरे आगे कौन है, मेरे पीछे कौन है, उनकी सबकी अपनी अपनी दुनिया है, वहाँ अगर कोई ऐसा नहीं करता तो उसके लिए कोई मुश्किल या कोई वो ऐसा जुमरे में तो नहीं आएगा कि वो गलत कर रहा है, क्योंकि अगला भी नहीं जानता, पिछला भी नहीं जानता, दुनिया अपने अपने माहौल में मगन है भाई। देखें वो
किसी ऐसे जुर्म में तो वो नहीं आएगा जी, या ऐसे उसकी खामोशी है, वो समझ रहा है कि मेरी वजह से इसे तकलीफ हो रही है, या मेरी वजह से इसके हालात घर के खराब हो जाते हैं, या मेरी वजह से ये डिस्टर्ब होता है, उससे कोई गुनाह तो नहीं होगा। लेकिन इस्लाम की हुदूद में रह के वो जहां तक उसकी एक्सेस है, जहां तक वो जा सकता है, उसे जाना चाहिए। अगर वो उसकी वो समझता है कि इसकी फीलिंग अच्छी नहीं है, या मुझे देख के इसकी फीलिंग खराब हो जाती है, तो देखे ना, नमाज बाजमात पढ़ने का एक यही ये भी एक मतलब एक फार्मूला था। जमात फर्ज इसलिए रखी कि ये लोग मस्जिद में आए, जब मस्जिद में आएंगे तो इनके ऑटोमेटिकली इनके रवैये तब्दील हो जाएंगे, ये एक दूसरे को मिलेंगे, एक सफ में वो भी खड़ा होगा, वो भी खड़ा होगा, अमीर होगा, सगीर होगा, ये सारे जब एक सफ में खड़े होंगे तो ये बाजमात नमाज पढ़ेंगे तो इनके रवैये तब्दील हो जाएंगे। फिर जमात के साथ नमाज पढ़ने से एक दूसरे की खैरियत पूछेंगे, कोई बीमार है तो उसकी बीमार पुरसी करेंगे। तो सबसे आसान तरीका ये है कि अगर समझते हैं कि किसी का आपने बड़े बेशुमार ऐसे लोग हैं कि वो सारी जिंदगी से आपके साथ कलाम नहीं कर रहे हैं, लेकिन जब उनकी कोई ऐसा सदमा हुआ है और ऐसा या कोई बीमार हुआ है या कोई सदमा या ऐसी कोई मेजर ट्रेजेडी उनके साथ हो गई है और आप सबसे पहले उनके घर पहुंचे हैं, मैंने रवैये लोगों के तब्दील होते हुए देखे, वो कहते हैं यार जो कुछ भी मैंने किया था या इसने किया था, लेकिन मेरी मुश्किल वक्त में सबसे पहले ये शख्स आया, वो एक दफा जाना जो आप कहना बस उनका जाना है बिल्कुल। इसलिए बीमार पुरसी है, बीमार पुरसी हुकूक इबाद में क्यों रखी गई कि अगर हमसाया बीमार हो तो सबसे पहले आप जाए, अगर उसकी डेथ हो जाए सबसे पहले उसके जनाजे में आप जाए। अगर यही बात है, ये भी एक मसले की बात आपको बता रहा हूँ कि अगर किसी के हमसाये की डेथ हो जाती है तो यहां तक मसला है कि आप खाना तैयार करके खुद उसे बिठा के साथ खिलाएं, ये भी मसला है। आप खाना खिलाएं उसे, उसे ना कहें कि आजकल जैसे होता है कि एक उनका बंदा डेथ हो जाती है, एक वैसे उनका कुंडा निकल जाता है, बेचारे जितने आए होते हैं उनके लिए देगे करते हैं, नहीं मसला ये नहीं है। मसला या हमसाए या उनके करीब के रिश्तेदार जो है वो खाना तैयार करें, और वो जो दूर दराज से उन्हें, मसला बाहर के लोगों को खिलाना नहीं है, मसला घर वालों को खिलाना है कि जिनको जो सदमे में हैं आप उन्हें अपने साथ बिठा के खाना खिलाएगी नहीं आते हैं हाँ बिल्कुल, आप उन्हें साथ बिठा के खाना खिलाएं तो देखे ना रवैये चेंज हो जाते हैं। ये कोई रवैया कोई उसका उदैशी नहीं है। आपने भी वजाहत की, फिर इकबाल कादरी साहब ने कुरान पाक की वो सूरतें भी पढ़ी जिसमें पड़ोसियों के हकूक के बारे में बताया गया, तो फिर हम लोग आप क्या समझते हैं कि उस फहरिस्त में शामिल हैं कि हम वहाँ खड़े हैं कि हम मुकम्मल हकूक अदा करने वाले हैं? जी देखें जी, हम उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जी मुकम्मल अगर हकूक नहीं भी पूरे कर रहे तो कर तो रहे हैं ना, कुछ हद तक कर तो रहे हैं, ये नहीं है, ये नहीं है, ये यहाँ बैठ के भी हम हुकूकुल इबाद की बात कर रहे हैं, ये बेसिकली हुकूकुल इबाद है, तरगीब देना ये भी हुकूकुल इबाद की बात है, किसी को बुराई से बचा के अच्छाई की तरफ लाना ये भी हुकूकुल इबाद है, किसी को नेकी का रास्ता दिखाना ये भी हुकूकुल इबाद है, सिला रहमी का दर्स देना ये भी हुकूकुल इबाद है, कतअ रहमी से बचाना ये भी हुकूकुल इबाद है। तो ये देखे ना, अगर हम समझे मुकम्मल तो कोई भी नहीं है, अंबिया की जमात है जो इंसानों की सफ में जिनका मकाम अव्वल है, लेकिन हम अगर मुकम्मल नहीं है चले कुछ ना कुछ तो कर रहे हैं अपनी तरफ से, अपनी बसात अपनी इस्तेदात के मुताबिक जितना भी कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं, और हम अपने हमसायों में भी कर रहे हैं, बाहर लेफ्ट राइट भी कर रहे हैं अपना बिल्कुल फर्ज। दूसरा जो है हुजूर सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात बड़ी प्यारी हैं कि हमसायों को देखो कि वो भूखा सोया है कि पेट भर के सोया है, वो कैसे ज़िंदगी गुजार रहा है,
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गली में लोग रहते हैं जी जी, तो डेफिनेटली वो खाना पका के खा के सो गए हैं, तो कैसे देखा जाएगा उनका वो भूखा है। वो जिस तरह अलामा साहब ने भी उस तरफ इशारा किया ना कि नमाज क्यों जमात के साथ, आला हज़रत ने फतवा रज़वी में लिखा है कि मोहल्ले की मस्जिद में हर मुसलमान को बाजमात नमाज पढ़ना वाजिब, पर जमात को क्यों वाजिब किया गया शरीयत के अंदर, इसीलिए कि जब एक दूसरे के साथ मिलेंगे, एक दूसरे के साथ मिलेंगे अवेयरनेस होगी कि अगला किस हालात में जिंदगी गुजार रहा है, तो इसी पर आकल सलम ने इरशाद फरमाया ना, ये मिश्कात शरीफ की हदीस मुबारक चले जाते हैं लेकिन मिलना चाहिए आपस में, हम आहंगी होनी चाहिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरगीब दिलाई ना कि जिसका हम साया मुझ पर, वो तो नमाज पढ़ के जाएगा, वो नमाज पढ़ने ही मिलने हैं, मिल तो बाहर भी लेते हैं, वो गली मोहल्ले में सड़कों में मिल लेते हैं, नमाज पढ़ के वो अपने फर्ज अदा कर रहे हैं ना। वो हुजूर सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी प्यारी हदीस मुबारक है, अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया वो शख्स मुझ पर ईमान नहीं लाया, तबरानी शरीफ की हदीस है, एक दफा नहीं तीन दफा इरशाद फरमाया वो शख्स मुझ पर ईमान नहीं लाया, वो शख्स मुझ पर ईमान नहीं लाया कि जिसका हम साया उसके हाथ और पांव से महफूज नहीं। अल्लाह, एक हदीस मुबारक है, अगर वो उसका हम साया भूखा सोया है तो वो मुझ पर ईमान नहीं लाया। तीसरी हदीस मुबारक ये है कि उसकी नमाज 40 दिन तक नमाज कबूल नहीं होती जिसका हम साया भूखा सोया। तो ये जो अकवाल हैं, ये जो फरामीन मुस्तफ़ा अलैहि सलाम हैं, ये हम अहले इस्लाम के लिए, मुसलमानों के लिए हैं कि हम जो है वो शख्स खुद काम नहीं करता, निकम्मा है और काम पे जाता नहीं है, तो जब कमाएगा नहीं तो खाएगा कहाँ से, तो उसके बारे में क्या हुक्म है? तो वो तो एक अलग जुमरे में आ जाता है ना, पड़ोस मेरा, आपने कहा भूखा वही है जो काम नहीं करता, जो काम करता वो खा के सो रहा है। जी जी, तो वो जो बिल्कुल सुस्त है उसको सुस्ती उड़ा के अपने रोजमर्रा के मामूलात पर, फिर तो साथ वाले का ईमान बचेगा ना, जो साथ वाला जो सो गया हाल चेंज है ना, फिर तो ईमान उसका सलामत है ना, सूरत हाल चेंज है जी। हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन बात फिर वही है कि मिलते, वो मकूला है ना किसी दानिश्वर का कि जो है दोस्ती मिलते रहने का नाम है, मिलते जुलते रहने का नाम, आते जाते रहने का नाम, ऐसे दोस्त तो हम यहाँ बैठे हैं, वो अमेरिका बैठे हैं, वो दोस्त मिलते जुलते नहीं, तो जो करीबी हैं उनसे मिलेंगे ना। अच्छा। अब जो बाहर वाले हैं उनसे तो जहरी बात है वो दोस्ती के वो हकूक नहीं अदा होंगे, जो साथ वाले जो मौजूद हैं उनके साथ जो हक अदा। जी लामा साहब, हमारा सवाल एक कॉलर शामिल कर लेते हैं। जी सुनाई साहब, कॉल आप ले लें, आप तरीके से लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई फरमाइए, कहाँ से कौन बात कर रहे हैं, क्या सवाल है? मैं मिर्जा असदुल्ला छोड़ा से बात कर रहा हूँ। छोड़ा से जी फरमाइए जनाब। जरा मेरा तीसरा से सवाल ये है कि इस्तखारा में मेरी बात नहीं हो सकी, और मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम जिस रिश्तेदार के साथ भी अपने रिश्तेदार रिलेटिव के साथ भला करते हैं, भलाई करते हैं, वो ही फिर हमारी बेइज्जती करता है, मुंह पर तमाचा मारता है। ठीक है, मैं आपका सवाल समझ गया, मैंने ये सवाल किया भी था और लेकिन दोबारा मैं सवाल करूंगा। ठीक है मिर्जा साहब, अच्छा सवाल भी हुई है और मजीद इस पे जो ना मजीद खोल के और बात करते हैं। भाई ने वो सवाल किया है, खेड़ा से कॉल की है, कहता है कि हम हमसाये से बड़ा अच्छा सलूक करते हैं रिश्तेदारों से हम मोस्टली जो रिश्तेदार करीब रहते हैं वो रिश्तेदार भी हैं प्लस हमसाये बन जाते हैं, वो आगे से थप्पड़ मारते हैं, बेइज्जती करते हैं, गिबत करते हैं, लोग कहते हैं यार देखिए असि दाल आ लिया, तो उनके बारे में क्या हुक्म है, और जो ये सलूक है वो फिर खामोश हो जाए या वो ये करता रहे सारा मामला? देखें, कोई भी बंदा अमल करता है ना, अच्छा अमल करता है, उसका उसको अजर जरूर मिलता है, ठीक है ना। तो थप्पड़ खाने पे नहीं किबला, अब बात सुने ना जरा, वो उसको उसका अजर जरूर मिलता है। अब रहा कि वो शख्स जो है वो उसको वो अपना रवैया जैसे भी किया हुआ है या आगे से वो थप्पड़, तो ऐसी तो कोई बात नहीं कि वो थप्पड़ मारे, मतलब कोई ऐसा जुमला कह दिया, कोई ऐसी बात कह दी, वो एक मिसाल है ना कि थप्पड़ मारा उसने आपके मुंह पे, इस जुमरे में ये सवाल किया गया ना। हाँ, तो वो खामोशी भी इख्तियार कर सकता है, देखो ना, अगर वो समझता है कि यार मैं पहले इसकी वजाहत तो कर चुका हूँ, जी जी, अगर वो समझता है कि मेरे इस रवैये से ये नाला या इसको तकलीफ या अजियत पहुंचती है, खामोशी इख्तियार कर जाए, उसकी नीयत ठीक होनी चाहिए, बिल्कुल ठीक, वो नीयत अपनी सिला रहमी वाली नीयत हो, उसको उसका अजर मिल जाएगा। अगर वो दूसरा उसका एक्शन है बिल्कुल रॉन्ग है तो खामोशी इख्तियार कर देगा, खामोशी इख्तियार, हाँ बिल्कुल सही, इसको गुनाह नहीं होगा, इसको गुनाह बस हाँ। वही बात, ये उसकी बदखोई ना करे, ये उसकी बुराई ना करे, गाली का आगे से गाली से जवाब ना दे,
یہ خاموشی اختیار کر جائے اس کو اس کا اجر مل جائے گا. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. یہ جو سلام صاحب بہت سی چیزیں فرائض میں آتی ہیں جو آپ بتا رہے ہیں پڑوسیوں کے, مطلب ابھی آپ نے بھی بیان کیا کہ میں بھول گیا وہ جو سوال لاما صاحب سے آپ نے کیا تھا, وہ کیا سوال؟ نہیں وہ کہہ رہے تھے بھوکا سوئے گا تو ایمان جاتا رہے گا ساتھ رہے. میں نے بولا اگر کوئی شخص نکما ہے کام پہ نہیں جاتا تو اس کے بارے میں اس پہ بھی نیت ڈیپینڈ کرے گی, اس پہ بھی نہیں. اگر ایک بندہ یہ نیت لے کے سو رہا ہے کہ میں یہ میرا ہمسایا میری وجہ سے پھنسے گا تو وہ نہیں پھنسے گا, وہ نہیں پھنسے گا. اگر وہ یہ نیت لے کے سو رہا ہے کہ میرا ہمسایا ہے میرا خیال رکھنے کے لیے مجھے کچھ نہ کچھ پوچھ لے گا, مجھے کچھ نہیں کرنا چاہیے, پھر بھی اس کے لیے وہ ہمسایا ایسی گرفت میں نہیں آئے گا کہ بندہ جان بوجھ کے. دیکھو نا ویسے تو مانگنا ویسے ہی اسلام کے اندر جائز نہیں ہے کہ بندہ کہے کہ ٹھیک ہے جی میں شام کو کہوں گا ابھی آپ نے میں آپ کا ہمسایا ہوں مجھے سالن دو مجھے روٹی دو, مانگنا جائز ہی نہیں ہے اسلام کے اندر. یہ ہے کہ آپ ویسے ہے کہ آپ یہاں تک کہ آپ ہنڈیا بھی پکائیں تو آپ اس کی خوشبو باہر نہ نکالیں, کہ میں بھی کہ آپ کے گھر اچھا کھانا پکا ہوا ہے اور ساتھ والے گھر میں اچھا نہیں ہے تو اس کے بچے جو ہیں وہ فیل کریں اور ان کو اذیت ہو. یہ ہے, یہ نہیں بات ہے کہ مطلب ہے کہ ایک بندہ کام ہی کوئی نہ کرے اور سارا دن وہ سویا رہے اور شام کو کہے گا کہ یہ مسلمان ہے اس کا کھلائے گا بھی اور ایمان بھی بچائے گا, کھلائے گا اور اپنا ایمان بچائے گا. نہیں اس کی نیت پہ ڈیپینڈ کرتا. ٹھیک ٹھیک ہے لاما صاحب بہت شکریہ. ناظرین نعت رسول مقبول شامل کریں گے ہم ٹرانسمیشن میں, ہمارے ساتھ جو مہمان ہیں ہمارے اور یقیناً ان سے نعت بھی سنیں گے لیکن اس سے پہلے کالر ہمارے ساتھ ہیں ان سے بات کریں گے. السلام علیکم. کال لگتا ہے ڈراپ ہو چکی, دوبارہ کال کر سکتے ہیں جی. جتنی کالز آپ کی ہم شامل کر رہے ہیں بس مختصر سی کالز ہوتی ہیں, پھر بات بہت لمبی ہوتی ہے, عنوان بڑی اہمیت کا حامل ہے. آپ کالز کرتے رہیں, سوالات نوٹ بھی کرواتے رہیں, جو ہم سے بات کرنا چاہے وہ ہم سے بات بھی کریں. یہاں پہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنیں گے صاحب سے, مائک آپ ان کو پیش کریں اور یہ سعادت حاصل کریں گے ذکر مصطفیٰ کی. سامنے ہو اگر روح خیر البشر پھر عبادت کا کتنا مزہ آئے گا. سامنے ہو اگر روح خیر البشر پھر عبادت کا کتنا مزہ آئے گا. دل میں ہے آرزو وہ جو ہو روبرو پھر تلاوت کا کتنا مزہ آئے گا. سامنے ہو اگر مجھ کو ایسے ہی بیمار رہنے دو تو نہ دعا چاہیے نہ شفا چاہیے, میری لینے خبر آقا آئے اگر پھر عیادت کا کتنا مزہ آئے گا. سامنے ہو اگر روح خیر بشر پھر عبادت کا کتنا مزہ آئے گا. دل میں ہے آرزو باب جنت پہ رضوان نہ روکے ہمیں ٹھہر کے ہم والے کے سنو دوستو جب محمد کہیں کہ ہمارے ہیں یہ پھر اجازت کا کتنا مزہ آئے گا. سامنے ہو اگر بولے ابن
करबला में सुनो, घर उठाना भी है सर कटाना भी है। बोले इब्ने अली करबला में सुनो, घर लुटाना भी है सर कटाना भी है। जब हो सजदा अदा सामने हो खुदा, फिर शहादत का कितना मजा आएगा। सामने हो अगर सर पे सदीक आँखों में उस्मान हो, धड़कनों में उमर जा ओ जा हो अली। सर पे सदीक आँखों में उस्मान हो, धड़कनों में उमर जा मैं जा हो अली। ये सभी मोतबर हम सफर हूँ अगर, फिर रफाकत का कितना मजा आएगा। सामने हो अगर महफिले नात मैं जब हो सजी, मेरे मजलस हुआ काम मेरे नबी। महफिले नात मैं जब हो सजी, मेरे मजलस हुआ काम मेरे नबी। इज़्ज़त हो नात पर ए मेरे उम्मती, फिर समात का कितना मजा आएगा। सामने हो अगर रूए खैरुल बशर, फिर इबादत का कितना मजा आएगा। اللہ دیتا صاحب کلام پیش کر رہے تھے، اردو کا خوبصورت کلام آپ نے پیش کیا۔ علامہ صاحب، آج کا جو ہمارا عنوان ہے پڑوسیوں کے حقوق کے حوالے سے، تو جہاں انسان رہتا ہے اس کے دائیں بائیں جو رہتے ہیں وہ پڑوس میں شامل ہوں گے؟ یہاں انسان جاب کرتا ہے، یہاں جہاں انسان کا آنا جانا ہے، اور ملکوں کی بھی بات کریں اپنی بات کریں، تو یہ کہاں کہاں اس کس کس زمرے میں چیزیں آئیں گی؟ جی، جہاں بھی آپ کا سٹے ہے، جہاں آپ بیٹھتے ہیں، جہاں آپ سوتے ہیں، جہاں آپ کا گھر ہے، جہاں آپ کی دکان ہے، جہاں آپ کی جاب ہے، آفس ہے، وہ بھی، ایون کہ تمہارا بارڈر اگر کسی ملک کے ساتھ لگ رہا ہے وہ بھی تمہارا پڑوسی ہے، وہ ملک کا پڑوسی ہے۔ اگر آپ جاب کرتے ہیں تو وہ آپ کا آفس کا پڑوسی ہے، کولیگز جو ہیں۔ اگر ہاں دکان کرتے ہیں تو وہاں دکاندار آپ کے پڑوسی ہیں، اگر آپ گھر میں رہتے ہیں وہاں محلے دار رہائشی آپ کے پڑوسی ہیں۔ پڑوسیوں میں تو یہ سارے ہی لوگ آتے ہیں، جہاں جہاں آپ رستے سے گزر رہے ہیں جو آپ کے ساتھ جا رہا ہے وہ بھی آپ کا پڑوسی ہے۔ ایک کالر شامل کر لیں، پھر پڑوسیوں کو آگے بڑھاتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی فرمائیے۔ جی میرا سوال یہ ہے علامہ صاحب سے کہ شادی سے پہلے جو بچہ اور بچی کی ایک ساتھ کمبائن اکٹھے منگنی کرواتے ہیں، کیا وہ ہمارے اسلام میں شریعت میں جائز ہے یا جائز نہیں ہے؟
आजकल का जैसे ट्रेंड तो ये बन गया हुआ है कि जी साथ में मंगनी करवानी है, जी इकट्ठे करवानी है, तो क्या ये अच्छा है कि बुरा है? ठीक है, इस सवाल ठीक है, आपने शेखुपुरा से बहन कॉल की है। बहन ने पूछा है कि जो मंगनी करते हैं लड़का लड़की कंबाइन होते हैं, बैठ के सामने मंगनी होती है, दोनों बैठे हैं, तो ये क्या जायज है? देखें जी, मंगनी एक निकाह का पैगाम है, लेकिन बेहतर ये है कि उनका निकाह कर दिया जाए। आजकल हमारा एक रिवाज चला हुआ है, जब तक निकाह नहीं उस वक्त तक वो गैर महरम है, लेकिन मंगनी जो है ये निकाह का पैगाम तो हो सकता है, निकाह नहीं है। निकाह इकट्ठी मंगनी जो कहते हैं मुनासिब नहीं है, मुनासिब तो सेल्फी भी नहीं ले सकते फिर? जब मुनासिब ही नहीं है तो सेल्फी कैसे? ये भी सवाल पूछा है कि सेल्फी भी क्या ले सकते हैं? इकट्ठी कंबाइंड उनकी सेल्फी इकट्ठी है, सेल्फी तो ये रिवाज आ गया ना कि नया सेल्फी का, तस्वीरों का, ये सारे मामला जो भी सवाल पूछा था। मैं तो अपने पास से बात नहीं, मैं सवाल का ही जवाब दे रहा हूँ। अब इसमें बता तो दिया, अब इसमें क्या है, जब उनका कंबाइंड है निकाह से पहले तो वो गैर महरम है, लेकिन ये तो उलमा फरमाते हैं ना कि मंगनी निकाह का पैगाम है, ये पैगाम है निकाह। सलाम सर, आइडियल सूरत हाल क्या है कि मैं बहुत सारी बातें इस माशरे में सुनी हैं कि वो कहते हैं कि चलो खर्चा बचाओ, एक हाल बुक करवाओ या एक घर में दोनों लड़का लड़की बैठ जाएं, वहीं पर एक फंक्शन कर दिया जाए, क्या वो फंक्शन करना चाहिए तो या निकाह कर देना चाहिए? सबसे बेहतर है कि उनका निकाह कर दिया जाए। ठीक है, अब निकाह करने के बाद आप इजी हैं, लड़की भी इजी है, लड़का भी इजी है, अब वो मियाँ बीवी हैं, जिस अंदाज में उनको बिठाएं वो मियाँ बीवी हैं। निकाह करके इजी है, मंगनी करके फोन पे बिजी है, इसी तरह इसीलिए ना फिर वो, अब जब ये सिस्टम फोन पे तो वो तकमील नहीं होती। क्या मंगनी करने के बाद फोन पे बात की जा सकती है? ये फोन पे तो मंगनी के बगैर भी बात कर लेते हैं। मैं इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ रहा हूँ, मैं इसमें देखे ना, जब तक निकाह नहीं हुआ उस वक्त तक वो गैर महरम है। ठीक ठीक है, अब गैर महरम आप मुझसे ज्यादा बेहतर जानते हैं कि गैर महरम के साथ बात कर सकता है या नहीं कर सकता। मुख्तसर ये है कि निकाह अच्छी सूरत है, निकाह अच्छी सूरत है। ठीक, मंगनी सिर्फ एक उलमा फरमाते हैं कि मंगनी निकाह का पैगाम है। ठीक है, ये नियत हो तो वो भी ठीक है, निकाह का पैगाम है, नियत ये हो तो वो भी ठीक है। नहीं, मंगनी है ही निकाह का पैगाम। हाँ बिल्कुल ठीक, मंगनी जो होती है जी जी। मंगनी मुझे याद है, मैं एक मंगनी पे हमारे वो ताय साहब की गालबन बेटे की मंगनी थी जी जी। तो उस मुझे इन बुलाया गया कि आपने थोड़ी सी स्पीच करनी, शायद आप भी वहाँ हो। बिल्कुल ठीक, ये गालबाना तौर पे उसको। हाँ हाँ, तो वो मैंने इस पे थोड़ी स्पीच की थी कि मैंने मंगनी निकाह का पैगाम है जी जी। चलें, ये तो अच्छी बात है। पैगाम चाह रहे हैं भी, ये हुजूर सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है ना कि जब दो गैर महरम जमा हों तो तीसरा वहाँ शैतान होता है। जिस तरह क़िबला आलम साहब ने रग़बत दिलाई कि बेहतर यह है कि निकाह कर दिया जाए ताकि दोनों की खलवत जलवत सेल्फी गुफ्तगु हर चीज जो है जो कुछ भी है वो जायज है। ठीक, वो जायज हो जाए, दोनों एक दूसरे के लिए जायज की सूरत जो है। जी बहन, आपने कॉल की है, हमारे उलमा इकराम ने इसका जवाब भी दिया है। तो मुआशरे में चीजें दिन ब दिन बढ़ती जा रही, कम तो हो नहीं रही, लेकिन अच्छी बात और आइडियल सूरत हाल ये है कि उस फंक्शन में मंगनी की बजाय, चलो मंगनी भी साथ हो गई, निकाह कर देंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। ये इस्लामी शौर ना, इसको समझें कि हमने जो कर लिया है बस ठीक है, वो इस्लाम के अंदर ही है। जी जी, इस्लाम जहाँ आपको आज़ादी देता है वहाँ कुछ पाबंदियाँ भी लगाता है, तो इसलिए बेहतर यही होता है कि निकाह कर लिया जाए। ठीक है, वकार साहब के सवाल की जानिब हम दोबारा बढ़ते हैं, जो आपसे किया गया था और उसकी वजह से आप साथ साथ कर रहे थे। मैं आज कह रहा था पड़ोसी जो है, जहाँ इंसान जॉब करता है सारे मामला, वो ये है कि जहाँ जहाँ इंसान रहता है, देखो ना, पड़ोसियों के साथ तो हर हाल में अच्छा सलूक इंसान का होना चाहिए। इसी तरह पड़ोसी ममालक हैं, हमारे भी पड़ोसी ममालक हैं, गो हमारा एक मुल्क के साथ अच्छा सलूक नहीं है, हमारा तो अच्छा सलूक है, उनका नहीं है, उनका नहीं है, उन पे हम उम्मीद भी नहीं कर सकते ना। हम तो बीइंग द मुस्लिम, हमें हमारा इस्लाम तो ये दरस देता है कि गैर मुस्लिम के साथ भी आपने वही सलूक करना है जो मुसलमान के साथ करना। हम मुसलमान हैं, हमारा हम पे ये फ़र्ज़ है कि हमने इस्लाम की बात करनी है। अगर कोई दूसरा गैर मुस्लिम है, वो इस चीज़ की बात वो नहीं कर रहा, तो वो चूंकि मुसलमान नहीं। एक तो हमारा पड़ोसी जामा साहब शोले उगलता है,
और ऐसी ऐसी बातें करता है कि बस बस आग लगाना चाहता है अपनी तरफ से। नहीं कोई बात नहीं है, उसे पहले भी पता है इस्लाम का और मुसलमानों का पहले भी पता है। अच्छा। अब भी कोई हरकत करेगा तो पता चल जाएगा। नहीं ये एक सूरत हाल और है वकास साहब के सवाल से, मतलब ये कि अगर वो ये काम करता है लेकिन हमारी तरफ से तो खैर ही है, हम अगर मतलब मोहब्बत से देखें जी हमारी हम हैं मुसलमान, हम इस्लाम के अंदर रहकर हमने उसे अच्छा ही पैगाम देना है। जहाँ मोहल्लों में हम रहते हैं कोई बंदा बड़ा ही अच्छे अखलाक वाला है या अच्छा बर्ताव करने वाला है और अच्छा हमसाया होने का सबूत दे रहा है, लोग समझते हैं कि ये अजीब आदमी है और उसको पता नहीं है मामला का, उसे कमजोर समझा जाता है और जो बात भी नहीं करता जो तेवर दिखाता है समझते हैं ये बहुत दलाली आदमी है, ये इससे बचो रही इससे। देखे ना ये रवैया मुआशरे में तबलीग जो फैलता जा रहा है, तबलीग कई जराया से हो सकती है, अच्छे अखलाक से भी हो सकती है। अगर एक लातों के भूत बातों से नहीं मानते तो फिर रवैया चेंज भी किया जा सकता है। बाज़ दफ़ा डर और शर से भी डर कर लोग जो है ना वो राह रास्त पे आ जाते हैं, डर और खौफ की वजह से भी दूसरे के शर से बचने के लिए भी वो आ जाते हैं, तो इसलिए हर कैटेगरी के लोग मौजूद होते हैं। लेकिन तुम अपना अच्छा सलूक रखो, अच्छा रवैया रखो और उसकी गमी और खुशी में इन चीज़ों को देखो ना, हम इन चीज़ों की तरफ ना जाएं कि वो क्या कर रहा है वो क्या नहीं कर रहा, हम अपने आप को देखें हम क्या कर रहे हैं, आपकी तरफ आते हैं। ये तो हमारी सोसाइटी की बात है, हम जब बाहर चले जाएं वेस्टर्न वर्ल्ड की बात हो, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज की बात हो, इवन के हमारे यहाँ भी कुछ ऐसे एरियाज हैं कि आपके हमसाए गैर मुस्लिम हैं और मजाहब से उनके ताल्लुक हैं और वो अपने मुताबिक ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, हम अपने मुताबिक हैं, उन हमसायों के बारे में क्या हुक्म है? उनके बारे में भी हदीस मुबारक तो यही है कि उनके साथ भी वैसे रवैया रखा जाए जैसे मुसलमान के साथ रखा जाता है। हजरत इमाम आज़म हनीफ़ा रज़ी अल्लाह तआला उनके बारे में आता है कि गालिबन आप ही के बारे में है कि 40 साल तक एक हमसाया रोजाना जो झाड़ू देखता वो गलाजत आपके घर में फेंक देता, सारा कूड़ा क्रिकेट क्रिकेट, आप बिल्कुल जो है वो नरमी का मुजाहरा कभी कुछ नहीं कर 40 साल। तो जब एक दिन ख्याल है कि बिल्कुल आजी दिखाते हैं मुसलमानों के इमाम तो प्यार से, एक दिन फिर जब आमना सामने वो कहा कि आपको कभी गुस्सा नहीं आया, कहा भी इससे तेरा दिल राजी होता है तो मेरा क्या जाता है। बस 40 साल की ये इस्तेकामत इमाम आज़म हनीफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की उसके दिल में ऐसी गर कर गई आपका अखलाके करीमाना कि वो इस्लाम में दाखिल हो। सुभान अल्लाह ये है 40 साल बड़ा अच्छा वो करता है, मतलब बंदा थक भी जाता है, थक वाकई जाता है 40 साल वो करता रहता मतलब। बात फिर वही है कि अब मिजाज कम कर दें, अब मिजाज जो है ये पाबंदी तो नहीं लगाई जा रही ना कि इतने साल ही ऐसा किया जाए, ले तो हमारा एक असलाफ अंदाज है अपना अपना अंदाज है, ब्राइट फ्यूचर है, रोशन मुस्तकबिल है हमारे असलाफ। कॉलर शामिल हमारे, सलाम अस्सलाम वालेकुम जी। वकास साहब आपको मुबारक हो, चाहे टेलीविजन आप जो है ट्रांसमिशन कर रहे हैं। वकास साहब मैं मोहम्मद अमीन अर्ज कर रहा हूँ हिजरा शाह मुकीम से। जी अमीन साहब फरमाइएगा। जी सर मैं पूछना चाहता हूँ कि ये जो सदका फितर जो हम अदा करते हैं अगर किसी के पास वक्ती तौर पर पैसे ना हो तो वो कैसे अदा कर सकता है? ठीक है, और इसको देने के जो है ना मुस्तहकीन के लिए हमें किस तरह तलाश करनी चाहिए? ठीक है, आपके सवाल के दो रुख हैं, दोनों को शामिल करते हैं। आप बात कंप्लीट करें फिर मैंने सवाल करना लामा साहब। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक अलैहि रहमा बहुत मारूफ ताबी हैं, आपके बारे में आता है कि आपके हमसाइगी में एक किसी काफिर का घर था तो वो बेचने लगा उस घर को, तो घर बेचते उसने रेट तलब किया जिसके सामने बेचना चाहता था 2000 दिरहम। तो जो लेने वाला है मकान वो कहता है कि जिस एरिया में आप घर दे रहे हो ये तो 1000 दिरहम का है, आप 2000 दिरहम ये डबल रेट क्यों लगा रहे हो? तो कमाल की बात उस मजूसी ने कही, कहा कि 1000 इस एरिया में रेट है जगह का, लेकिन मैं 2000 इसलिए ले रहा हूँ कि यहाँ मुसलमानों के अजीम वली जो हैं अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक रहते हैं, तो हमसाए अच्छे हैं, 1000 तो मैं ज़मीन का ले रहा हूँ 1000 दिरहम, और 1000 नेक हमसाए का ले रहा हूँ कि तुम्हें हमसाया हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक जैसा मिल रहा। अल्लाह तो ये हमारे असलाब थे कि आपका हमसाया
इतने वो नेक हस्तियां हुआ करती थी कि आपकी हमसाइगी का लोग जो है वो डबल कर देते, डबल डबल करके सस्ता करना चाहिए था कि आप ज्यादा यहाँ पर। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है ना कि सफर से पहले हमसाया देखो कैसा है और घर बनाने से पहले हमसाया देखो, सफर से पहले दोस्त देखो कैसा है और हमसाया घर बनाने से पहले हमसाया देखो कि वो कैसा है, यानी कि इंसान के अगर हमसाया अच्छा होगा तो जिंदगी में जो मामूलाते जिंदगी हैं वो बड़े सहल तरीके से अच्छे गुजर सके। अगला सब सवाल ये है जो हुजरा मुकीम से भाई ने किया है कि सदका फितर देने के पैसे नहीं है तो क्या किया जाए, बाद में दे दिया जाए, क्या सूरत हाल निकालेंगे आप? सदका फितर उस पे मतलब कि वो इसमें नहीं आता निसाब में, अच्छा खाता पीता आदमी लेकिन फिल वक्त उसके पास पैसे नहीं है। हाँ तो बेहतर तो यही है ना कोई है, मतलब है कि ईद की नमाज पढ़ने से पहले पहले सदका फितर दे, किसी वजह से अगर रह जाए तो बाद में दे सकता है, बाद में दे सकता है। तो कहते हैं मैं कौन से मुस्तहकीन तलाश करूं कि मैंने किन को देना है, वो कौन कौन से होने चाहिए और पहला नंबर किन का आता है? अल्लाह तो अपने बहन भाइयों का है ना कि अपने घर के जो आपके लोग हैं उनमें से अगर कोई मुस्तहक है ज़विल कुर्बा में जो आ रहे हैं, सबसे पहला हक ही उनका है अपने कुर्बा का, तो उनमें से कोई आता है तो उनको दें, अगर उनमें से कोई नहीं आ रहा अपने हमसायों में देखें, आपका मौजू भी यही है, अपने हमसायों में देखें, अगर हमसायों में भी नहीं है तो फिर, और याद ये कि ज़कात हो, कुर्बानी हो, फितराना हो, सबसे पहला हक जो है जहाँ वो रहता है वहाँ का होता है। हमारे लोग करते क्या हैं कि कुर्बानी यहाँ करते हैं, खाल जो है वो कराची में पहुँचा देते हैं, अल्लाह ये सिस्टम ठीक नहीं है। गोश्त भी। यहाँ ज़कात यहाँ आप रहते हैं, आप अपने देखें, अपने हमसायों में देखें अपने, तो ज़कात वो कहते हैं जी कश्मीर पहुँचा दो, यहाँ मतलब कोई काम करते हैं। सबसे पहला हक कुर्बो जवार का है, जो आपके हमसाए हैं, जो मोहल्लेदार हैं, सबसे पहले उनको, अगर उनमें से कोई नहीं है तो फिर आप जहाँ चाहें आप पहुँचा सकते हैं जी, पहुँचाने में हर्ज नहीं है, नहीं पहुँचाने में हर्ज नहीं है अगर आपको करीब में नहीं मिलता, बिल्कुल पहुँचाने में। फितर अमीन साहब पास है तो ईद की नमाज पढ़ने से पहले अदा करें, अभी अदा कर दें, अगर नहीं है उस शख्स के पास तो हालात में तंगी है तो बाद में भी दे सकते हैं। चलो मसला इतना ही रहेगा कि इनके रोजे मुअल्लक रहेंगे, मुअल्लक। तो अलम साहब फिर तो एक आप बेहतर एक और जुमले में बल्कि आप अलम साहब जवाब दें, जो फिदिया है, फिदिया जो रोजा ऐसा बूढ़ा शख्स है नहीं रख रहा या बीमार है तो वो कब देगा? वो भी उसी वक्त जब मतलब वो रोजे नहीं रख रहा तो साथ साथ जो है कुरान करीम में जो हुक्म है ईद वाले दिन अगर वो दे दे तो कैसा ही है, तो वो बेहतर है। लेकिन उलमा इस तरह तरगीब दिलाते हैं कि वो जो इसके मुसारफीन हैं उन तक कबल अज ईद पहुंचाया जाए ताकि उनके जो गुरबा के बच्चे हैं वो अच्छे तरीके से अपने ज़रूरियात को जो है वो पूरा कर सकें, और ईद के बाद अगर अदा करता है तो वाजिब तो ईद के बाद ही होता है, लेकिन एडवांस अगर देना चाहे ज़कात वाजिब ईद के बाद क्या वाजिब होता है? मैं फिदिया तो पहले दे रहा हूं, फितराना फितराने की बात मैं कर रहा हूं, फिदिया की फिदिया की वो मैं साथ वजाहत कर रहा हूँ ना कि वो तो उसी वक्त वाजिब होगा जब वो रोजा नहीं रखा, तो वो फिदिया फितराने के बाद जो है जल्दी करे, तो फितराना सबकुल खैरात भलाई के कामों में जल्दी करे। जी राम साहब आप क्या कहना चाहते हैं? हजरत मैं देता हूँ फिदिया उस सूरत में कि एक बंदा अगर बुढ़ापे में चला गया है, उसको पता है कि मैं अब रोजा रख नहीं सकता, ठीक है, उसको रमजान शरीफ से पहले ही अपने रोजे का बंदोबस्त करना चाहिए और अपनी जगह पे किसी दूसरे को रोजा रखवाना चाहिए, जिम्मेदारी के साथ। ये फिदिया है, बिल्कुल सही है। उसको रोजा रखवाना चाहिए, ये नहीं है कि वो ईद के बाद फिदिया दे, नहीं, वो चूंकि रख नहीं सकता। और अगर कोई बंदा ये समझे कि मैं रोजा बीमार है तो वो बीमार तो बाद में कजा कर लेगा, अगर एक बंदा मुस्तकिल बीमारी में है वो रोजा रख ही नहीं सकता, वो अपनी जगह पे दूसरे बंदे को तो रोजा दूसरे को अलावा साहब ये भी वजाहत फरमाए दूसरे को वो कब रोजे रखाएगा, वो एक तो उस पे अपने ऊपर फर्ज है, रोजे रमजान शरीफ के रखवाएगा वो फिदिया में, नहीं वो तो ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ कि अलामा वकास साहब मेरी तरफ से रोजे रखें, वो रमजान इनके ऊपर अपने फर्ज हैं या अपने रखेंगे, वो या ये रोजा रखवाने की बात करें कि उनको जो खिलाना है उसकी बात करेंगे, इफ्तार वो करवाएंगे, रोजे उसने अपने ही है जी, फिदिया है कि वो दो टाइम का खाना दे, खाने की बात, यही वो दो टाइम का खाना दे, वो सहरी भी उसे दे, वो इफ्तारी भी दे, रोजा रोजा उस वो अपना ही रोजा रखेगा, उसी का फर्ज है, रोजा उसी का ही है, लेकिन वो इफ्तार की बात करें
तरफ से उसकी कजा हो रही है, ये फिदिये में उसकी रोजे की कजा जा रही है। ठीक है अब जनाब, बिल्कुल आप भी कर दिया करें मजाक जनाब। प्रोग्राम में हम नाते रसूल मकबूल शामिल करेंगे, चूंकि वक्फा सहर भी करीब करीब है। अभी हम ब्रेक पे जाने से पहले भाई फजान साहब से कलाम सुनेंगे। बिस्मिल्लाह कीजिए। लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं, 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 दिल को हम मत लाए अनवार बनाए हुए हैं, दिल को हम मत लाए अनवार बनाए हुए हैं, कश्तियाँ अपनी कश्तियाँ अपनी किनारे पे लगाए हुए हैं, कश्तियाँ अपनी किनारे पे लगाए हुए हैं, क्या वो डूबे जो मुहम्मद के तराए हुए हैं, क्या वो डूबे जो मुहम्मद के तराए हुए हैं, दिल को हम मत लाए अनवार बनाए हुए हैं, एक झलक आज दिखा गुंबदे हजरा के मकी, एक झलक आज दिखा गुंबदे हजरा के मकी, कुछ भी है दूर से दीदार को आए हुए हैं, कुछ भी है दूर से दीदार को आए हुए हैं, कुछ भी है दूर से दीदार को आए हुए हैं, हाजिरो नाजिरो नूरो बशर गैब को छोड़, हाजिरो नाजिरो नूरो बशर गैब को छोड़, शुक्र कर वो तेरे ऐबों को छुपाए हुए हैं, शुक्र कर वो तेरे ऐबों को छुपाए हुए हैं, दिल को हम मत लाए अनवार। खुश आमदीद नाज़रीन, सहर की बराह रास्त नशरियात कोहे नूर पे एहतराम रमज़ान आप देख रहे हैं। आज 13वां रोज़ा हमने इख्तियार किया है, लाहौर और गिरदो नवाह में बसने वालों ने अपना 13वां रोज़ा इख्तियार कर लिया है। अहले कराची अपनी सहरी का इंतज़ाम कर रहे हैं, कराची वाले मोहब्बत का इजहार भी करते हैं और सहरी का इंतज़ाम भी करते हैं। अहले लाहौर
अपनी इबादत और रियासत में मशगूल है नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ख़ास करम और उसके फ़ज़ल से अशरे रहमत भी बड़ी तेज़ी के साथ गुजर रहा है। अशरे रहमत तो गुजरा है, अशरे मगफ़िरत भी जिस तेज़ी के साथ गुजर रहा है, आज तीसरा रोज़ा हो चुका है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात हम सब पे रहमतें भी नाजिल फरमाए और हम सब की मगफ़िरत भी फरमाए, हम सब को इबादत की तौफीक भी अता फरमाए। अल्लाह सब आज का जो हमारा उनवान है इसका हमने इंतखाब किया है, बड़ा अहम सवाल किसी भाई ने हमसे पूछा है कि जो ज़कात है, सदक़ात है, जो भी आप नेकी करना चाहते हैं, किसी की हेल्प करना चाहते हैं, हमसाए को देखा जाए या रिश्तेदारों को देखा जाए, रिश्तेदार चाहे आउट ऑफ सिटी हो और हमसाए आपके साथ रहता हो, तो आप हमसाए को देंगे या रिश्तेदार को देंगे? देखो, रिश्तेदारों के अपने हकूक हैं, हमसायों के अपने हकूक हैं। अगर आप हमसायों के हकूक में जाएं तो फिर पहला हक उनका है। मैं अर्ज कर रहा हूँ दोनों की सूरत हाल एक है, दोनों जो ना जरूरतमंद है, दोनों जरूरतमंद हैं, तो सबसे पहले आप देखें कि अपना जो आपका हमसाया है, क्योंकि रिश्तेदार तो आउट ऑफ सिटी हैं जी, तो पहले आउट ऑफ सिटी मीडिया के शहर को कुछ दूर है, 5-10 किलोमीटर लगा तो देखें ना कि आपका हमसाया भूखा हो और आप दूसरे महल में जाके चाहे आपका अजीज ही क्यों ना उसको दे रहे हो, ठीक है। कुरान मजीद में फुरकान हमीद में ज़वील क़ुरबा सबसे पहले पहले आगे आते हैं, लेकिन जो आपके हमसाए हैं आप उनका पहले ख्याल करेंगे। क्या ऐसा मुमकिन है या ऐसा होना चाहिए कि कुछ हेल्प हमसाए की जाए, कुछ रिश्तेदार की जाए? ये तो सवाल से सवाल निकलता है ना कि ज़कात आप एक शख्स को भी दे सकते हैं, आप ज़कात 10 लोगों को भी दे सकते हैं, ये तो आप पे डिपेंड कर रहा है ना। आप डिवाइड करके दे दें उसे, आप बेहतर समझते हैं कि मेरे जो रिश्तेदार हैं वो भी मुस्तहिक हैं और मेरा जो हमसाया है वो भी मुस्तहिक है, तो आप साहिब इस्तेताअत हैं, आप दोनों को डिवाइड करके दे दें। पड़ोस में जो रहता है वो पड़ोसी भी आपका हुआ, रिश्तेदार भी आपका हुआ, तो उसको देने का सवाब डबल हो जाएगा, रिश्तेदारी के ज़ुमरे में भी आएगा और पड़ोसी के ज़ुमरे में भी ऐसा। देखें गल है कि जिस तरतीब के साथ कुरान ने बयान फरमाया है जी, मसारफ ज़कात हो या मतलब एक सदका खैरात की बात हो, तो देखें जिस तरह जिस जिस को हक दिया गया ना उसी तरह आपको सवाब भी मिलेगा। रिश्तेदारों के हकूक पर पूरे करने से आपके रिश्तेदारों का जो सवाब है ज़वील क़ुरबा में जो आ रहे हैं आपको वो मिलेगा। हमसायों के हकूक पर पूरे करने से सवाब देना किसने, मालिक ने देना है सवाब। आपकी नीयत में इखलास है, आप समझ रहे हैं कि मेरे जो रिश्तेदार हैं उनके साथ भी मेरा अच्छा सलूक होना चाहिए, जो उनका हक है मैं उनको अदा करूं, जो हमसायों का हक है मैं उनको अदा करूं, बाकी जो हजरात हैं उनका हक मैं उनको अदा करूं, तो यकीनन मालिक ने सवाब देना है, वो आपको ज़रूर सवाब देगा। ये जो जैसे अलामा साहब फरमा रहे थे कि मुमकिन था या ऐसा महसूस होने लगा कि हमसाए को भी विरासत में हिस्सेदार बना दिया जाएगा, कौन सी चीज़ को पेश नज़र रख के ये फरमान है या किस जानिब तरगीब दिलाई जा रही है? देखिए हमसाए के हकूक बड़े हैं जी, इतने हकूक सरकार ने हमसायों के इरशाद फरमाए हैं कि सरकार फरमाते हैं मुझे ये खदशा लाक हो रहा कहीं ये विरासत के देखे ना शुफा आएगा इस्लाम के अंदर, आप तो माशाल्लाह पढ़े हुए हैं हक शुफा जिसे कहते हैं, तो शुफा भी तो यही है ना कि अगर कोई हमसाया जो आपके बिल्कुल दीवार के साथ दीवार लग रही है, तो अगर कोई मतलब है कि वो आप किसी गैर को वो चीज़ दे के जा रहा है तो आप शुफा कर सकते हैं उसके ऊपर। अच्छा अच्छा, या हाँ शुफा यही है इस्लाम इस्लामिक लॉ है कि अगर आपकी दीवार के साथ आपके घर के साथ या शराकतदारी है तो उसमें भी शुफा आप कर सकते हैं कि ये बाहर न जाए, दीवार के साथ दीवार लगती है फिर भी शुफा कर सकते हैं, आपसे गुजर के अगर वो अपने घर में जा रहा है तो फिर भी वो सेल कर रहा है फिर भी शुफा कर सकते हैं। शुफा की दीन किस में जो है वो लॉ और उलमा ने बयान फरमाई है, तो इसलिए इतने हकूक सरकार ने हमसायों को फरमाए हैं, तो इसलिए सरकार ने फरमाया कि ऐसा मुझे लाख हो रहा था कहीं विरासत में हक ना, विरासत में वही है ना जो तुम्हारे शराकतदार हैं, जो तुम्हारे वारस हैं, तो हमसाया भी तुम्हारा इससे कम तो नहीं है। बिल्कुल ऐसे। अच्छा हमसाया लामा साहब ये अल्लाह की बड़ी रहमत है। दो चीज़ें हैं जी, अच्छी बीवी का मिल जाना, अच्छे हमसाए का मिल जाना दुनिया की जन्नत है। अच्छी बीवी को और अच्छे हमसाए का मिल जाना दुनिया की जन्नत जी। अलामा साहब आप क्या फरमाते हैं जनाब? बात बड़ी अहम कर दी आपने। हुजूर सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक ऐसी औरत का तज़किरा किया गया कि जो फ़राइज़ की बड़ी पाबंद है लेकिन अपनी ज़ुबान से हमसायों को अजियत पहुँचाती है,
तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो इस वजह से जहन्नम में जाएगी। एक दूसरी औरत का तज़किरा किया गया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक फलां औरत है तो वो फ़राइज़ की तो पाबंद है लेकिन नवाफिल इतनी कसरत से नफली इबादत नहीं करती, लेकिन उसका अखलाक हमसायों के साथ, दीगर अहबाब के साथ बहुत अच्छा है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उसके इस फेल की वजह से वो औरत जन्नत में जाएगी। तो जितना भी हो सके हुजूर सैयदतो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हमसायों से अच्छा अखलाक का मुजारा करने, ये थोड़ा सा ये वजाहत कर दें किससे मुराद क्या है, कि उनकी औरतों से अखलाक अच्छा हो ना, औरतों का औरतों से, मर्दों का मर्दों से। ये तो एक एग्जाम्पल बयान की गई ना, जो मसला आकल सलाम के सामने पेश किया गया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको एक्सप्लेन करके तो उम्मत मुसलमा तक, अपने असहाब तक बयान फरमाया। मतलब मर्द हो या औरत, जुबान तो सबकी अच्छी होनी चाहिए, अखलाक सबका अच्छा होना चाहिए। और हम साए के हकूक, तबरानी शरीफ की हदीस मुबारक, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मफहूम है हदीस मुबारक का, अगर कोई बंदा फौत हो जाए दूर की औरत से बदकारी करे, अच्छा 10 दफा, और हमसाये की औरत से एक दफा बदकारी करे तो एक बराबर। अल्लाह, तबरानी शरीफ की हदीस मुबारक है, यानी हमसायों के इतने ज्यादा हक हैं, अगर हमसायों के साथ बुराई की जाए तो 10 गुना ज्यादा होता है। इससे फिर ये बात भी है कि इंटरेक्शन होना ही नहीं चाहिए, इंटरेक्शन होगा तो बंदा जानिब जाएगा ना, जो खत्म हो जाएगी। हुजूर सैयदतो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए तो जो आप ना इंटरेक्शन हो, ना बात हो, ना आगे बात बढ़े, ना यहाँ तक नौबत आए, तुसी अपने घर से अपने घर अल्लाह नहीं। बात मामला यह है कि जिस तरह वो बुजुर्ग फरमाते हैं कि नाखून बढ़ जाए तो नाखूनों को काटा जाता है या हाथों को काटना चाहिए, तो दानिश्वर यही जवाब देते हैं कि नाखूनों को काटना चाहिए। दानिश्वर मतलब यह है कि अगर कोई बुरा करता है, देखे ना एक साहबी आई, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने दोस्त के साथ, हमसाये के साथ बड़ी सिला रहमी करता हूँ, वो फिर भी बुरा मेरे साथ बुराई करता है, हर बात जो है रिएक्शन बहुत उलट करता है, तो मैं क्या करूँ? आकल सलाम ने फरमाया सिला रहमी या रसूलल्लाह, फिर करता हूँ, फिर ऐसा ही करता है, बद अखलाकी के साथ पेश आता है, मेरा रवैया आजी वाला है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तू तो उसके मुँह पर खाक डाल रहा है, तो यही बेहतर है। वो सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला उनके बारे में बड़ा मारूफ वाक़िया है कि एक जो है गैर मुस्लिम यहूदी है, वो रंजिश हुई तो वो बुरा भला आपको कह रहा है, आप हाथ बांधे खड़े हैं और अचानक हुज़ूर सैयदतो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं, ये मंदिर देखते हैं कि वो कुछ बुरे अल्फाज कस रहा है, आप खामोशी से सुन रहे हैं। जो ही सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला की निगाह हुज़ूर सैयदतो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो एक नफ्स है कि जो फील करता है कि मेरी बड़ी शख्सियत के सामने मेरी हत्या की जा रही है, तो आपने भी कुछ लफ्ज़ बोले। जब कुछ लफ्ज़ बोले तो हुजूर सैयदतो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंजीदा होकर चले गए। फिर सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला इस मामले से फारिग हो के आकल सलाम की बारगाह में हाजिर हुए, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप वहाँ खड़े थे, अब मुस्कुरा रहे थे, आप फिर चले आए, एकदम चेहरे पे जो है गुस्से के तासुर, या रसूलल्लाह क्यों? फरमाया कि जब वो तुम्हें बुरा भला कह रहा था तो तुम्हारे करीब अल्लाह ने फरिश्ता मुसल्लत किया था जो तुम्हारी तरफ से जवाब दे रहा था, और जब तुमने भी उसके साथ वैसा ही मामला किया जैसा वो कर रहा था लानतान वाला, तो फरिश्ता वहाँ से जायल हो गया, चला गया, शैतान आ गया, लिहाजा जहाँ शैतान आ जाए मैं मोहम्मद का वहाँ क्या काम। तो मतलब इस हदीस मुबारक से भी यही है कि जहाँ तक हो सके वो जितना भी वो सख्ती वाला रवैया करे, गली गलोच वाला जैसा भी मामला हो, तो सिला रहमी के साथ ही इस्लाम पेश आने का हुक्म देता है। ठीक है अलामा साहब, आपने भी कहा, अलामा साहब ने कहा कि हम साए हैं दाएं वाले, बाएं आगे और पीछे। फ्लैट सिस्टम हम कराची की बात कर लें, वहाँ पूरा कराची ही जो है ना फ्लैट सिस्टम पर, 70% कराची फ्लैट सिस्टम पे लोग रहते हैं, तो दाएं बाएं और आगे पीछे तो हम साए हो गए, जो ऊपर है जो नीचे है वो किस उम्र में आएंगे? वो ज़्यादा हम साए हैं, वो अल्लाह के भी ज़्यादा करीब हैं, आपके भी ज़्यादा करीब हैं, इसलिए वो ज़्यादा हम साए हैं आपके।
आप क्या समझेंगे वो फ्लैट सिस्टम में ऊपर चले गए हैं, वो तो अल्लाह के भी ज़्यादा करीब हैं, आपके भी ज़्यादा करीब हैं। तो इसलिए अच्छा एक मैं ज़िमनन बात करने लगा हूँ, जैसे कि आप अलामा साहब फरमा रहे थे कि वो औरत का रवैया दूसरों के साथ, रवैया कोई गाली गलोच की वजह से नहीं है। मिसाल के तौर पर फर्द एग्जांपल के एक औरत जो है वो सफाई घर की करती है, वो कूड़ा बाहर हमसायों के घर के आगे फेंक देती है, ये भी उनको एक अजियत देने वाली है। कोई वैसे चीज़ फेंक देती है, कोई मतलब है कि कोई उनकी गुजरगाह है तो आगे से औरत जो है घर में है कोई ऐसा मसला दरपेश कर देती है, तो इस वजह से मतलब अजियत तो हमसायों को होती है। तो औरतों का रवैया मेरा अपना ख्याल है कि अगर हमसायों औरतें अगर आपस में इनके रवैये अच्छे हों तो मर्दों के ऑटोमेटिकली अच्छे हो जाते हैं। ठीक है, तो आजकल के दौर में वैसे औरतें अगर आपस में मिले ही ना तो मर्दों के मामला ठीक, फिर मर्द नहीं मिल सकते, फिर मर्दों का मिलना मुश्किल हो जाता है। अल्लाह, मर्द काम करें या मुलाकात करें, हाँ जी, मर्दों का मिलना मुश्किल हो जाता है। इसलिए आजकल वैसे होता है, आजकल वो सिस्टम नहीं है, मुझे बाहर का ज़्यादा नहीं पता, लेकिन हमारे औरतों जो ना वो अक्सर इनकी रिलेशनशिप आपस में मर्दे में होती है, कोऑर्डिनेशन अच्छी होती है, कोऑर्डिनेशन अच्छी होती है। और आजकल तो वैसे भी एक तस्वीर नमाजी पढ़ रहे होते हैं, छोटी छोटी महफलों का भी सिस्टम चला हुआ है हमारे यहाँ ना, मतलब घरों में खातीन इकट्ठी हो जाती हैं, फिर वो कोई तस्वीयात पढ़ती हैं, वो जिक्र करती हैं, हमारे मोहल्लों में ये सिस्टम चला हुआ है जी, ऐसे ही ये भी एक गीबत भी करती हैं, फिर आपस में जब बैठ जाती हैं तो फिर गीबत भी होती है एक दूसरे की। हम बुराई की तरफ जरूर अपना जहन लेके जाएं, हम तो अच्छाई की तरफ लेके जाएं ना, जन्नल मोमिनून खैर, हमें मोमन के बारे अच्छा गुमान करना चाहिए। हम क्यों कहें कि वो बैठ के गीबत भी करती हैं? बिल्कुल ठीक। एक सबसे पहला उनका उनकी नीयत गीबत करना नहीं था, उनका अमल था अच्छा, उन्होंने सबको बुलाया और उन्होंने कोई तस्बीहात पढ़ी, कोई नमाज पढ़ी, कोई दरस व तदरीस, ये अमल उनका अच्छा था। अगर बाद में कोई इनफरादी तौर पर कोई औरत ऐसा कर देती तो इज्तिमाईयत पर फौकियत नहीं देती। सवाल एक दोस्त ने गालिबन किया है, वो कह रहे हैं ये जो रेंट पे मकान लेकर रहते हैं वो भी मतलब कुछ दिन रहे चले गए, 10 दिन 15 दिन महीना, तो वो भी हमसाए? मैं कहता हूँ जी वो एक घंटा भी रहे वो भी आपके हमसाए हैं, वो भी हमसाए हैं। घंटे में क्या सलूक किया जाए? हम भी हमसाए हैं, यहाँ बैठे हैं ना, चाहे हम 3 घंटों के लिए बैठे हैं, हम भी हमसाए हैं, यहाँ तो हमारे भी हुकूक हैं। अच्छा सलूक हो रहा है अल्लाह के हुक्म से? नहीं इंशाल्लाह अच्छा ही सलूक, वो 1 घंटे के लिए हजरत क्यों ना बैठे। हमसाए का मतलब क्या है? हमसाए का मतलब ये है कि जो आपके साथ जिसके जो साए में आपके साए में बैठा है, हमसाया जो आपके साए में बैठा हुआ है, तो वो 1 घंटा ही साए में क्यों ना बैठा हो, वो आपका हमसाया है। वो उसने थोड़ा सा आपके यहाँ से वो ट्रेन पे आपके साथ बैठ गया कराची तक, वो आपका हमसाया है। आपने जितना टाइम वो शख्स आपके साथ गुजारेगा वो आपका हमसाया है, वही हकूक उसको मुयस्सर होंगे जो आम हमसाए को मुयस्सर हैं, इसलिए उनका ख्याल करना चाहिए। तो पड़ोसियों के हकूक इसी तरह हैं। डॉक्टर साहब, दिली सुकून हासिल करने के लिए बहुत सी लोग सोसाइटीज़ की जानिब रुख कर रहे हैं आजकल, यकीन आप भी देखते हैं, लेकिन सोसाइटीज़ में कुछ ऐसा माहौल भी है जो बंदा रह रहा है ना, उसको किसी के आने का पता है, तो हमसाए का तो तसव्वुर ही नहीं है बिल्कुल, मतलब वो मामला है ही नहीं है, तो वो फिर किस तरह उन लोगों की रहनुमाई हो सकती है? चलें जी, वो अगर वहाँ कॉन्सेप्ट नहीं है तो हमसाए तो हमसाए ही है ना, घर के साथ दीवार के साथ दीवार तो है ना, अगर वो रोज़ाना उन्हें टाइम नहीं मिलता है तो चले गमी या खुशी में तो मुलाकात उनकी हो जाती, उनके हुकूक उसी तरह हैं जिस तरह महल्लों में है। ठीक, मुलाकात उनकी हो या ना हो तो वो सुकून, आप सुकून की बात कर रहे हैं कि वो सोसाइटियों में निकल रहे हैं बड़े बड़े महल्लात में, ऐसे बड़े बड़े महल्लात में सुकून कहाँ होता है? अल्लाह, सुकून तो अल्लाह के अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईन्नुल क़ुलूब, अगर आप सुकून चाहते हैं तो अल्लाह का जिक्र करें, अगर सुकून चाहते हैं तो सरकार मदीना पर दुरूद-ए-दुरूशी पढ़ें, अगर सुकून चाहते हैं तो अपने अखलाक को अच्छा करें, अगर सुकून चाहते हैं तो लोगों की मदद करें, आपको सुकून मिल जाएगा। महल्लात में सुकून नहीं है, सोसाइटियों में सुकून नहीं है, आप क्या समझते हैं कि उन्हें सुकून है? सुकून नहीं है, बिल्कुल है। सुकून सुकून जो है वो एथिक्स में है, सुकून जो है वो लोगों की खिदमत में है, बस दोनों ने एक माइंड बना लिया है और कुछ भी नहीं है, वो माइंड है शोर शराबे से चले हैं ना जी, यहाँ ट्रैफिक बड़ी है, वहाँ जाएंगे सुकून के साथ दरवाजा बंद करेंगे अंदर बैठ जाएंगे, भाई सुकून तो अंदर का है, जिसके अंदर में सुकून है हजरत आप सड़क पे बैठे रहे, नहीं बैठे बिल्कुल, आप सड़क पे बैठ जाएं, आप अंदर, मैं अक्सर अपने दोस्तों को कहता हूँ कि मौसम की तब्दीली बाहर का नाम नहीं है,
अंदर का मौसम अगर बेहतर होता है तो बाहर ऑटोमेटिकली मौसम बेहतर होता है, अंदर का मौसम ठीक ना हो तो बाहर का मौसम ठीक नहीं होता। हदीस मुबारक है ना कि हुजूर से ये दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क़यामत के दिन मामलात में सबसे पहले हमसायों के बारे में पूछा जाएगा। एक शख्स खड़ा होगा और अपने हमसाये के बारे में दावा करेगा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हमसाये ने मेरे साथ खयानत की, तो अल्लाह ताला उसको भी हाजिर करेगा और इरशाद फरमाएगा ये दावा तेरे खिलाफ हमसाये ने किया है कि इसने मेरे साथ खयानत की, तो वो अर्ज करेगा या रब्बल आलमीन मैंने कोई खयानत नहीं की। हाँ भाई तू मुद्दई को कहा जाएगा भाई तू बयान कर, तो वो आगे से अर्ज करेगा कि या रब्बल आलमीन ये खुद अच्छाई के कामों में सदकात में पहल करता लेकिन मुझे इसकी तरगीब नहीं दिलाता था, नमाज पढ़ता था और मुझे तरगीब नहीं दिलाता था, और ऐसे ही भलाई के जितने काम करता था मुझे बिल्कुल इग्नोर कर देता था, पीछे छोड़ जाता था भलाई का हुक्म ना देने की वजह से। आकल सलाम फरमाते हैं कि बंदा क़यामत के दिन हमसाये के बारे में खाइन कहलाएगा, तो इसलिए कोशिश ये करनी चाहिए कि हमसाये के साथ खयानत से बचा जाए, नेकी की दावत दी जाए, खैरखाही की जाए और हमसाये के हकूक़ का ख्याल रखें। जी अल्लाह दिता कादिर साहब नाते रसूल मकबूल पढ़ने की सआदत हासिल करेंगे। नाते सरकार की पढ़ता हूँ मैं बस इसी बात से घर में मेरे रहमत होगी, एक तेरा नाम वसीला है मेरा रंजो गम में भी इसी बात से राहत होगी, उनको मुख्तार बनाया है मेरे मौला ने, उनको मुख्तार बनाया है मेरे मौला ने, खुल्द में बस वही जा सकता है जिसको हसनैन के नाना की इजाजत होगी, खुल्द में बस वो ही जा सकता है जिसको हसनैन के नाना इजाजत होगी, और कभी यासीन कभी ताहा कभी वल्लैलाया, कभी यासीन कभी ताहा कभी वल्लैलाया, अरे जिसकी कसमें मेरा रब खाता है कितनी दिलकश मेरे महबूब की सूरत होगी, जिसकी कसमें मेरा रब खाता है कितनी दिलकश मेरे महबूब की सूरत होगी, और अपना दामन तो गुनाहों से भरा है, अपना दामन तो गुनाहों से भरा है अल्ताव, एक सहारा है
किसी बात से महशर में शफात होगी, नाते सरकार की पढ़ता हूँ मैं, बस इसे बात से घर में मेरे रहमत होगी। एक तेरा नाम वसीला है मेरा, रज्जो गम में भी इसे बात से राहत होगी। खुश आमदीद नाज़रीन, सहर की बराह रास्त नशरियात कोहिनूर न्यूज़ पे एहतराम रमज़ान आप देख रहे हैं। हमसायों के हकूक़ के हवाले से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और इस ज़िमन में कुछ और सवालात भी जब एड अप होते हैं तो हम वो भी अपने स्कॉलर्स के आगे पेश करते हैं कि आप इनके भी जवाब दें। एक सवाल हमें मौसूल हुआ है कि एक शख्स ने फॉर एग्ज़ाम्पल कत्ल किया है, अदालतों ने उसको सज़ा भी सुनाई, सज़ा पूरी करने के बाद 20-25 साल जो भी उसकी सज़ा बनी वो सज़ा काट के वापस जब आया तो जो जिनका कोई कत्ल किया था वो भी माफ़ नहीं कर रहे, और क्या क़यामत के दिन उससे हिसाब होगा या अपनी वो सज़ा दुनिया में पा चुका है वो? देखें जी, काजी इसीलिए होते हैं जी कि जजा सज़ा इस दुनिया के निज़ाम में वो फैसले करें जो काजी होते हैं। अगर काजी ने जितनी सज़ा दी है वो उसने अपने के फैसले मुताबिक है, काजी की गिरफ्तारी भी तो होगी ना अगले जान जाके, इसीलिए तो सरकार ने फरमाया ना कि एक इंसाफ करने वाला जो काजी है वो भी जन्नत में जाएगा, और फिर सरकार ने फरमाया कि इंसाफ करने वाला काजी वो जब दुआ मांगता है अल्लाह के हुजूर में अल्लाह फौरी उसकी दुआ कबूल फरमाता है इंसाफ करने वाला। अब काजी पर डिपेंड करता है, आप अपने सिस्टम और निज़ाम में वो उसने कत्ल कर दिया, वो एक काजी की अदालत में चला गया, काजी नौइयत देखेगा कि वो उसकी सज़ा बनती गया है, जो काजी ने उसे सज़ा दी अगर उसने वो सज़ा पा ली है तो फिर वो क्लियर है। तो जिनका वो कत्ल किया है वो माफ़ करे ना करे कोई ताल्लुक नहीं इसका? नहीं, अब चूँकि अब उसके हाथ में फैसला नहीं रहा, फैसला काजी के पास है, काजी ने नौइयत देखनी है। देखे ना, कत्ल दो किस्म के हैं, कसदन भी है, सहवन आमदन भी है। एक बंदा वो किसी को किसी के हाँ जाता है कत्ल करने के लिए, अब वो अपने दिफा में, ये हमारा मैं एक लॉ की बात कर रहा हूँ, एक बंदा किसी को किसी पर हमला आवर होता है, आगे से दिफा में वो फायर खोल देता है, वो बंदा कत्ल हो जाता है। अब तुम्हारा कानून, तुम्हारे कानून के सज़ा से वो बंदा जो है वो बच जाएगा, इसलिए उसने अपने दिफा में एक फायर किया है, वो उसका इरादा नहीं था इसको मारने। अब एक बंदा फायर करता है, वो शिकार पे है, वो एक जानवर को शिकार कर रहा है, वो फायर है, उसका इरादा नहीं कि मैं आमदन किसी बंदे को कत्ल करूं, किसी बंदे को लग जाता। अब काजी ने इन तमाम नौइयतों को देखना है कि ये कत्ल की नौइयत क्या है, उसके मुताबिक जो काजी फैसला देगा वही फैसला होगा, वो सजा जितनी भी है अगर वो काजी है, फिर काजी ने गलत फैसला दिया है ना और वो बंदा बच गए तो काजी उसे, वो तो फिर काजी जाने कि दुनिया में जो सजा पालेगा उसका आखिरत से भी ताल्लुक नहीं, जो काजी ने फैसला कर दिया उसके मुताबिक जो सजा उसने पाली है वो पूरी हो जाएगी सजा। ये इसीलिए जो निज़ाम है कि दुनिया में भी जो चीज़ें हैं जजा और सजा का तसव्वुर अगर सही तरह हो जाए तो यहाँ की सजा पाना आसान है आखिरत के लिए। हमने कोर्टों में काजी इसलिए बिठाए हुए हैं, अगर हमने अपने ही निज़ाम पे अपना निज़ाम ही चलाना या अपना फैसला ही सादर करना है फिर काजियों कोर्टों में जाने की ज़रूरत नहीं है। काजी इसीलिए बैठे हुए हैं, अदालतें इसीलिए हैं कि वो हमें इंसाफ फराहम करें। अब कोर्ट में जाता है, कोर्ट को हमारा सिस्टम जो है आजकल बहुत अजीब व गरीब है, लेकिन फिर भी हम डिपेंडेंट तो हैं ना अपने कोर्ट पर, फैसला तो कोर्ट नहीं देना है।
अगर हर बंदा फैसला करने पर हो तो फिर तो अनार्की फैल जाएगी। इसलिए कोर्ट काजी जो फैसला करता है एक निजाम उस, है। उस फैसले के मुताबिक अगर उसने सजा पा ली है तो ठीक है, बेहतर हो जाएगा। जी लामा साहब जी, आप आज के प्रोग्राम के हवाले से उनवान के हवाले से खुलासा कलाम और पैगाम दीजिए। पैगाम यही है कि हमें जो आज का बड़ा प्यारा मौजू आपने रखा कि हुकूकुल इबाद के ज़ुमरे में हुकूकुल हमसायों के हकूक, बड़ा अहम मौजू है, इसकी बड़ी किल्लत है, बड़ा हम कम तवज्जो देते हैं, तो उलमा के पास बैठना चाहिए, उलमा से अवेयरनेस लें कुरान सुन्नत की रोशनी में, हमसाया किसे कहते हैं, उसके क्या हकूक हैं, और उसके मुताबिक जो है फिर तुहादु तुहाबु तोहफा दो, मोहब्बत बढ़ेगी। हम हमसायों के बारे में कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह के महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि महल्ले में कोई बीमार होता तो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इयादत के लिए तशरीफ़ लाए ले जाते। हमें इयादत करनी चाहिए कि वो परेशान है, परेशानी हमसाये की दूर करें, उसे किसी चीज़ की हाजत है, जितनी हम उसकी हाजत रवाई कर सकते हैं हाजत पूरी करें। अगर उसको माल की तलब है, ज़रूरत है, माल दें, किसी भी हवाले से खुशी पहुँचे तो मुबारकबाद दें, गमी पहुँचे तो उसकी तीमारदारी करें, बीमार हो तो उसकी इयादत करें, फौत हो जाए तो उसके जनाजे में शिरकत करें। ये हम मुसलमानों के लिए ये शरीयत इस्लामिया है, तो हम ही ने इसके ऊपर अमल करना है, तो कोशिश ये करनी चाहिए कि जहाँ तक हो सके हम सभी का ख्याल रखें। ख्याल रखा जाए माशाल्लाह। जी राम साहब आपके आखिर में पैगाम। मैं जाते जाते एक सरकार की एक खूबसूरत हदीस मेरे जहन में आई अभी, बिस्मिल्लाह, कि हम हमसायों की बात कर रहे हैं, सरकार ने फरमाया जो मदीने में फौत हो जाएगा वो मेरा हमसाया है और मैं उसे जन्नत में लेके जाऊंगा। एक तो यहाँ के हमसाये हैं, एक सरकार के शहर के हमसाये मदीने में फौत हो, तो सरकार ने फरमाया जो मदीने में फौत हो जाए वो मेरा हमसाया है, मैं उसे जन्नत में लेके जाऊंगा। तो जितने वहाँ रह रहे हैं वो सरकार के हमसाये हैं, इसीलिए तो शहर मदीना की मट्टी से भी हमें प्यार है। हम अक्सर मदीने में मौत का जिक्र करते हैं। हाँ, आपको आप तो माशाल्लाह जानते हैं कि दो किस्म की मौत मांगना जायज़ है, एक शहादत की मौत मांगना जायज़ है, एक मदीने में मौत मांगना जायज़ है, इसके अलावा मौत मांगना जायज़ नहीं है। तो इसलिए बड़े बड़े जय सहाबा कराम ये दुआ मांगते गए कि या अल्लाह मदीने की और शहादत की मौत अता फरमा, सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वर्गे। तो हकीकत यह है कि जिसको शहर मदीना में मौत आ जाए तो सरकार ने फरमाया वो मेरा पड़ोसी है, वो मेरा पड़ोसी, मैं उसे जन्नत में साथ लेके जाऊँगा। तो इसलिए नाज़रीन के लिए पैगाम है कि खुदारा एक लम्हा भी हमें जो है ये सोचना नहीं चाहिए जो हमारे पड़ोस में रहते हैं, हमसाये में रहते हैं। आप जब तक आपको पता नहीं तो ठीक है, जब आपको पता चल जाएगा तो आपको अपने हमसायों का ख्याल रखना चाहिए, उनकी हर नरमी सख्ती में आपको पहल करनी चाहिए, उनका रवैया जैसा भी हो आप अपना रवैया अच्छा रखें, हो सकता है कि वो आपके रवैये को देखकर किसी वक्त उसे एहसास हो कि यार ये मेरे साथ इतना अच्छा रवैया रखता है, क्यों ना हो कि मैं भी इसके साथ अच्छा हो जाऊं। तो हम अपने उस आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल करें कि सरकार ने फरमाया हमसाये के बड़े हकूक हैं, तो हमसायों का ख्याल रखना चाहिए। ठीक है अलामा साहब, बहुत शुक्रिया। अलामा इकबाल साहब आपकी आमद का शुक्रिया। अलदा साहब आप शरीफ लाए, फैज़ान साहब आप शरीफ लाए। आपकी नात पे ही इंशाल्लाह सहर की ट्रांसमिशन का इख्तिताम होगा। नाज़रीन, आज हमने हमसायों के हकूक़ के हवाले से जो उलमा इकराम से सीखा है और जो इस ज़िमन में कुछ क्वेश्चंस थे, टॉपिक उनका ये नहीं था लेकिन सवाल होता है बिल्कुल, हमारा जो प्लेटफॉर्म है कोहे नूर न्यूज़ की बिलखसूस सहर की ट्रांसमिशन का ये ओपन है, जो आप सवाल पूछना चाहें पूछ सकते हैं, मौजू से रिलेटेड भी, और अगर आप वैसे भी कोई सवाल पूछना चाहें तो हमारे जो उलमा किराम हैं आपको कुरान और हदीस की रोशनी में जवाब देते हैं। तो कोहे नूर न्यूज़ के ये प्रोग्राम आपके अपने घर के प्रोग्राम हैं, हम सीखने के लिए बैठे हैं और सीखने का और सिखाने का अमल ये बड़ा अच्छा अमल है, और बिलखसूस दीन सीखना और दीन सिखाना ये बड़ी तौफीक की बात है। तो आप लोग जब ट्रांसमिशन देखा करें तो बड़ी चाहत के साथ साथ कुछ लर्निंग होनी चाहिए, इंसान को सीखना चाहिए, तो ऐसी मोहब्बत के साथ हमने जब सारे मामलात करने हैं। और ज़िंदगी नाज़रीन, ज़िंदगी का इंसान को पता नहीं है कि ज़िंदगी कितनी है। आज जब आज से मुराद जो कल शब गुजरी है, और शब तो गुजर रही है अब भी,
अर्ज करने का मकसद ये था कि इंसान की मौत किसी वक्त भी हो सकती है, जब इंसान घर से निकलता है क्या खबर कि वो आज मरने वाला है, कोई नहीं पता होता, उसके कफन का सामान बाजार में आ चुका होता है। तो हमें गफलत की नींद से बेदार होना है, अपने अल्लाह से मोहब्बत, खालिक की मोहब्बत और आका की गुलामी में ज़िंदगी बसर करें और ज़िंदगी इस्लाम के जो रोशन और जो हकीकी तालीमात हैं उस रोशनी में ज़िंदगी बसर होगी तो अल्लाह रसूल हमसे राज़ी होंगे। गफलत की चादर उतार के हमें अल्लाह की बंदगी की चादर ओढ़नी है और इसी मोहब्बत में ज़िंदगी बसर करनी है। तौबा कीजिए, इस्तिग़फ़ार करें, ये लम्हे ज़िंदगी में बार बार नहीं आया करते, एक लम्हा ऐसा आता है कि इंसान बदल जाता है। अल्लाह करीम सब पे करम फरमाए, हम सब को अपनी बंदगी की तौफीक अता फरमाए, हुजूर की गुलामी की तौफीक अता फरमाए। हमें दीजिए इजाज़त इस अपने पन के साथ जी कल कि हम भी इंसान हैं, यहाँ बैठे हुए हैं और मुकम्मल नहीं हैं। अगर गुफ्तगू में या अंदाजे गुफ्तगू में या कोई हमसे भी अगर गलती हो जाए तो नाज़रीन और सामीन वो हमें माफ़ कर दिया करें। अगर कोई बड़ी मिस्टेक है तो हमारी इस्लाह के लिए हमें ज़रूर बताएँ कि आपसे ये मिस्टेक हुई है, क्योंकि ये दीन है, दीन मतीन है और ये शरा के इस्लामिक गुफ्तगू करना आसान नहीं। तो कोई भी हमसे अगर कोई सहवन या आमदन कोई मिस्टेक अंदाज में या गुफ्तगू में या किसी अंदाज में हो जाए तो हम मुकम्मल नहीं हैं, खुदा रहा हमें भी माफ़ कर दिया। ठीक है, आखिर में कलाम पेश करेंगे फैज़ान साहब जी। माशाल्लाह जी, आहर पे आरफे खड़ी मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह के चांदा शार। अव्वल हम्द सना इलाही जो मालिक हर हर नाम जतारन वाला ते किस मैदान निहरदा मैनीवा मेरा मुर्शिद ऊंचा मैं उच्चिया दे संग लाई ते सदके जमा एन उच्चिया कोलो जिननी में अनाल निभाई ए सदके जमा नौचियां को लो जिननी में अनाल निभाई सैयाना ने वंगा ते माँ हुंदी ते होड़ चढ़ांदी ते प्यो को मंगदी संग संगा ते माँ हुंदी ते होर चढ़ांदी प्यो को मंगदी संगा हस हस जितना हो कदर नी मेरा ते मेरे साहिब नो ते मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा ते मैनू महल चढ़ाया साया ते मैं गलियां दा
रूड़ा कूड़ा ते मैनू महल चढ़ाया साया कदर नबी दा होए की जान ए दुनिया दार कमीने एक कदर नबी दा ओ जानन वाले ए सोगन बेच मदीने एक कदर नबी दा ओ जानन वाले ए सोगन बेच मदीने ओ ले ओ यार हवाले रब दे ते मेलन चार दिना दे ते उस दिन ईद मुबारक हो सी जिस दिन फेर मिलांगे उस दिन ईद मुबारक हो सी जिस दिन फेर मिलांगे।